Operating Principal Dr. Rajiv Agarwal, who has given all the support to us, even at the night till 2 o'clock for 3 days. We all were awake because the participation was so high and we couldn't accommodate people on Google Meet because of the restriction of 250 people only. So from fourth day, we have shifted to Zoom, accommodating more people. Now we are live on Facebook, Deshbandhu College also. We are live on Deshbandhu YouTube channel also. So it is all the immense support of my organizing team. So I would like to welcome all of them from Deshbandhu College. And I would like to welcome all the speakers, eminent speakers who are joining us to listen this session from different time zone, from different countries. Thank you. And I would also like to welcome all the participants who are with us from Fiji, from Dubai, from Indonesia, across the globe, from Belize, Arizona, Atlanta, UK. And all of you can understand the time zone is different. So they are awake till midnight. They are awake early in the morning since 3:30. They join us. So welcome one and all. And now I would like to welcome our today's speaker, Dr. Neelam Sharma. She is working as a professor and HOD. She has written 3 books, more than 50 publications, and more than 50 students guided for the research work. She is a national level player of football, and she is associated as a lifetime member of Indian Science Congress and other eminent association. Welcome, ma'am, and we are very eager to listen Karma Yoga. And now I would also like to welcome our second speaker, Dr. Naveen Chand Kanpal, although he is quite busy, but he has spared some time for us. Under him, he and kids have participated in different competitions, and they have won laurels to the association. He is the General Secretary of Yoga Sports Association of India. And we are hoping yoga to become to recognize as a sport in Olympics also. He is working so hard for that aim. Doctorate in Sanskrit. He has done doctorate in Purana. So Puran mein Sanskrit, Puran mein doctorate hona, ye apne mein hi amazing baat hai 21st sadi mein. To hum bahut intezaar kar rahe hain Dr. Saab aapke lecture ka. Double MA. And in both the MA, gold medalist. MA in Sanskrit from Lal Bahadur Shastri Sanskrit Vishwavidyalay Delhi, and MA in Yogacharya from Uttarakhand Sanskrit Vishwavidyalay. मैं दोनों ही अपने speakers को नमन करती हूँ और आज invite करती हूँ Dr. Neelam Sharma को. कर्म ही पूजा है. गीता में भी कहा कर्म कर फल की इच्छा मत कर. तो आज हम कर्म योग के बारे में जानना चाहेंगे डॉक्टर नीलम शर्मा से. वेलकम मैम वंस अगेन. थैंक यू सो मच मैम. गुड मॉर्निंग वन एंड ऑल प्रेजेंट हियर. आई एम डॉक्टर नीलम शर्मा फीलिंग ओब्लाइज्ड टुडे टू इंटरेक्ट विद यू ऑल डिग्निटरीज ऑन दिस वेबिनार सेशन. स्पेशल थैंक इज ड्यू टू द प्रिंसिपल डॉक्टर राजीव अग्रवाल देशबंधु कॉलेज who is making endless effort to transform the knowledge of yoga to the thousands of people. Next is, I also, special thank is also due to Dr. Aditya Saxena, IQAC coordinator, Dr. Anjum, the best ever innovative personality, and Dr. Rajinderji. Topic for the discussion is Karma Yoga, its practices and principles. So during this period of pandemic, COVID-19, the nature has taught us that we must live in harmony with the nature and natural resources. Mahatma Gandhi had also voiced his concern about the nature by saying that there is enough time for everybody's need, but not for everybody's greed. So in Bhagavad Gita, it is mentioned that there is different kind of people in this world. The people who have sattvic nature, the people having rajasic nature, and the people have tamasic nature. Actually, who are the sattvic peoples? Sattvic peoples means
those peoples who have qualities to give love, higher wisdom, knowledge, intelligence, forgiveness, and they work for the noble reason. So, Satvik are those peoples who have divine qualities. What about the Rajasic people? Actually, the Rajasic peoples are active peoples, but they have selfish desire, violent behavior, impulsiveness, and binds himself with the materialistic world. Tamasic people actually are those people who are lazy, without motivation, and have a complaining nature. Like, subha suraj kyun hoga, garmi bahut hai, thand bahut hai. So nature se hamesha complaining ya apni in general life mein they have a complaining nature. So what we should do now? If we have that type of nature, what we should now? So actually the tamasic nature is very harmful for human being. So we should avoid rajasic nature, we should reduce it. And we should increase the tamasic nature in us. So karma yoga, what the karma yoga says? Actually, in short, the karma yoga says right action with right attitude. What should I do? I should check my attitude to do the right things. So there are many questions. What should I avoid? So simply take one my advice. Don't do anything that you cannot proudly tell to your parents. In daily routine, sometimes we do many works. Some selfish work we do. Like eating. So can we avoid eating? No. Don't waste the food. So by doing all these things, you can increase sattvic nature in you. So now, you know, in during this time of pandemic, everybody is saying, you know, China has exploited the nature. So it is the time of China now to pay back. We have already taken lots from our environment, parents, society. We are under the huge debt already. Nature will not let us go free. Give willingly instead of being robbed forcibly. So it is again mentioned in Tritiya Sanhita and other Hindu scripture that there is three, in Tritiya Sanhita, it is mentioned that a child is born with three debts to repay in his lifetime. That is Devrin, Rishirin, Pitrarin. And in another ancient scripture of Hinduism, it is mentioned that there is another two rin that is called Bhutrin and Manushyarin. So I'm going to tell you about what is this Devrin. Actually, debit of nature is called Devrin. We are made of the gross and subtle elements. Earth gives us food, sun gives us heat and light. We need air to breathe, water to drink, etc. So how we can pay for this? Preserve nature and support the people doing it. Plant trees, avoid pollution, conserve water, electricity, and paper. The next one is your Bhutrin. Debit of other plants and animals. Plant gives us food, clothes, etc. Tree gives us so many products, animals used for milk, honey, silk, wool. Dogs, cats serve as pets at home. So pay for their services. Treat animals kindly. Give comfort to the animals. Again, plant trees. What about the Pitrarin? The third one is our Pitrarin. Debit to the parents and ancestors. We have got our body from our parents and ancestors. They have fed us and taken care of us. They have spent so much energy towards what we are today. But अभी भी हमारे यहाँ पे वृद्धाश्रम है. So don't hurt the feelings of parents. Take care of old peoples and children. Don't scold them unnecessarily. Donate towards the old age home, orphanage home, etc. The fourth one is Manushyarin.
debit to the society, we avail the services of so many peoples in the society, like farmers, masons, weavers, shopkeepers, drivers, mechanics, police, soldiers, etc. So how we can pay them, pay for their services? Treat other peoples with due respect, help others, donate towards the relief work, donate towards the development of unprivileged one. The last one is your rishirin. Actually, rishirin is a debit to teachers. Man is different from animals because of the scientific and cultural heritage, which is inherited through teachers, authors of good books, makers of good movies, etc. So study well in the class. Keep the scientific and cultural heritage at the part of your life. Learn music, art, buy good books, read good books, teach others, and donate to the schools. Contribute more than you consume. It is also mentioned in Bhagavad Gita, give to the peoples who cannot give back in any form to you. Give to the deserving people. Bhagavad Gita also tells us about the physical austerity. In Bhagavad Gita, it is mentioned, bow down to the God, cultured people, teachers, and wise people. Maintain everything neat and tidy. There should be perfect alignment between your intention, knowledge, words, and action. Maintain decent and appropriate attitude towards the other gender. Do not cause injury to the others. And about the verbal austerity, it is again mentioned in Bhagavad Gita. Speak softly. Speak only when which pass the triple test. The triple test is there, like truthful, pleasant, useful. Maintain a habit of studying good books. Discuss good thoughts with others. In Bhagavad Gita, again, there is mention about mental austerity. Be free from the stress in the form of anxiety about the future and the brooding about the past. Be calm and cheerful. Have pleasant and gentle thoughts. Observe silence for some time every day. Do not sustain unhealthy thoughts. Have noble intention. Wish good to everyone. And so, let's pledge. You all are here, so let's pledge. Whatever comes in my way and whatever is expected of me in my current position, in my natural duty, is my natural duty. So I will clear the five debits of my life. With these words, I would like to conclude my presentation. I'm not going to make it more. So with these words, I'm concluding my presentation. Again, I would like to thank you from the core of my heart to Dr. Anjum, who have been kind enough to provide me this wonderful opportunity to interact with all the attendees who have spared your valuable time. So special thanks to you as well. Thank you so much. Thank you, Neela ma'am. Thank you so much. आज के युग में, आज के समय में बहुत ज़रूरी है हम सभी को एक बार फिर से रिमाइंड करना कि गिव बैक टू एनवायरमेंट. और जो आपने तृतीय संहिता से ऋण बताए, देव ऋण, भू ऋण, पितृ ऋण, मनुष्य ऋण और ऋषि ऋण, ये समझना हम सभी के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपने एनवायरमेंट को, हम अपने पशुओं को, हम अपने ऋषियों को, हम अपने पेरेंट्स को, सभी, क्योंकि हम सोशल फैब्रिकेशन हम सभी का, सभी से बनता है.
हम अकेले कितना ही कुछ अचीव कर लें, अकेले समाज में इंसान कुछ भी नहीं है। तो सभी के लिए हमारा एक ऋण जो बनता है उसको किसी ना किसी रूप में वापस करने की इच्छा जरूर होनी चाहिए, और उसके बहुत सारे रास्ते हैं जिनसे हम अपने ऋणों को, ऋण मुक्ति हम जो है पा सकते हैं। और बहुत ही सुंदर व्याख्यान, बहुत ही सधे शब्दों में मुझे लगता है बातें सभी के दिमाग से ज़्यादा दिल को छू गई होंगी, और कहीं ना कहीं हम सब कुछ ना कुछ अपनी तरफ से करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब हम और अच्छी तरह समझते हैं कि और भी ऋण हैं जिनको हम चुका सकते हैं, और क्योंकि लॉकडाउन में है इस समय हम अपने पौधों का बहुत अच्छे से ध्यान रख सकते हैं, गर्मी बहुत है, गायें घूम रही हैं या कोई भी और जानवर, हमारे यहाँ तो बहुत सारे बंदर भी इवन आते हैं, तो उनके लिए पानी का इंतज़ाम, उनके खाने का इंतज़ाम हम लोग कर सकते हैं, और किसी न किसी रूप में हम इन ऋणों को चुका सकते हैं। और रहा बात ऋषि ऋण का, तो हर शिक्षक एक ही रूप में ऋण को अपने शिष्यों से चुकवाना चाहेगा विद गुड ह्यूमेन बिहेवियर। आप सभी हमारे जितने भी हमारे विद्यार्थी रहे हैं, हम जिन लोगों के विद्यार्थी रहे हैं, हमारा ऋण चुकाने का सबसे अच्छा मकसद है हम एजुकेशन को बांटें, हमने अपने शिक्षकों से जो भी सीखा है हम उसको पैसों के रूप में वापस नहीं कर सकते, तो हम अपने शिक्षा, अपने लेक्चर्स के रूप में अपने समाज को वापस देने की कोशिश करें, यही हमारी ऋण मुक्ति है ऋषि ऋण से। तो बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर नीलम शर्मा, दिल से बात की आपने और दिल को छू गई, धन्यवाद। मैं क्वेश्चंस देखना चाहूंगी चैट में, मैं इतना खो गई थी आपके व्याख्यान में कि मैंने क्वेश्चंस भी नहीं देखे हैं चैट में। सो एनीबॉडी वुड लाइक टू, या समबडी इज आस्किंग अबाउट द कॉर्पोरल पनिशमेंट इज गुड, ओ पीपल हैव द क्वेश्चंस आल्सो, कॉर्पोरल पनिशमेंट अच्छी है क्या? एक्चुअली अच्छी तो नहीं है, एक्सटेंशन है उसका, इफ यस और नो In which karma it is counted good or bad? Okay. Actually, जब हम कर्म योग की बात करते हैं, then we always say that right attitude must be there. तो जब हम punishment की बात करते हैं, तो हमारा attitude क्या है? There are many incident in physical education. आप बहुत बार ऐसा देखते हैं, ये बहुत सारे incident होते हैं जहाँ पे ये जो punishment दी जाती है बच्चों को, ये खराब इसलिए होती है बिकॉज कहीं ना कहीं उस पर्सन का ईगो उसके बीच में आता है, और जब हम उस ईगो से हटके हमारा एटीट्यूड की तरफ देखेंगे कि हम इसको पनिशमेंट क्यों दे रहे हैं, तो हम राइट एक्शन करेंगे। हम जब तक हमारा एटीट्यूड उसके लिए नेगेटिव रहेगा तो पनिशमेंट का इफेक्ट भी नेगेटिव आएगा। पनिशमेंट देनी चाहिए नहीं देनी चाहिए, ये तो गवर्नमेंट ने इसको बैन किया हुआ है, और अगर हम चाहते हैं कि इस पनिशमेंट को दिया जाए तो ये राइट एटीट्यूड के साथ होनी चाहिए, और राइट एटीट्यूड तभी होगा जब हम अपनी नेचर, हमारे सात्विक राजसिक नेचर पे थोड़ा सा ध्यान देंगे, उनको उनको जानेंगे, उनको समझेंगे, तो हमें समझ आएगा कि पनिशमेंट किस हद तक दी जानी चाहिए। आपके लिए बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं कि ये ज्ञान बहुत जरूरी है आज के नेताओं के लिए क्योंकि हम सब स्थितियां देख रहे हैं। डॉक्टर विक्रम भी कह रहे हैं कि हालात बहुत बुरे हैं, लोग भूख से मर रहे हैं पर नेता मस्त हैं। हम ये भी नहीं कह सकते कि सारे नेता मस्त हैं, सबकी नेचर अपनी है, लेकिन हम ये जरूर इस पोडियम से, इस प्लेटफॉर्म से, मेरे ख्याल से हमारे सभी स्पीकर्स ये जरूर एक रिक्वेस्ट करना चाहेंगे और एक नोशन, एक मैसेज देना चाहेंगे कि कर्म सबके आगे आते हैं, और मेरा मानना है यहीं आते हैं, देयर इज नो स्वर्ग और नर्क, हम सब यहीं पर भोग कर जाने वाले हैं, अपने अपने कर्मों का हिसाब किताब सब यहीं पर होगा। तो सभी इस कर्म लीला से अपने कर्म लीला को बहुत अच्छा रखें और इससे डरें, क्योंकि अगर हम ये मानकर चल रहे हैं कि हमारे कर्मों का कोई हिसाब किताब नहीं होगा तो ईश्वर सब देख रहा है। आप ये मानिए, हर धर्म ये मानता है कि कोई एक सुप्रीम गॉड तो है, कोई एक सुप्रीम नेचर तो है, तो इंस्टेंट कर्मा का हिसाब अगर नहीं हो पाया तो लेटर होगा। तो इसके लिए जो लोग भूखे मर रहे हैं, हम सब अपने अपनी हैसियत, अपने जज्बे के हिसाब से सबका
मदद कर सकते हैं, सब्जी फल नाश्ता कुछ भी बांटा जा सकता है। और नेताओं के लिए मेरे साथ जुड़े हुए सभी पार्टिसिपेंट्स, सभी स्पीकर्स, क्योंकि ज़्यादातर हम लोग शिक्षाविद हैं, शिक्षा से जुड़े हुए हैं, हम ये मैसेज देना चाहेंगे कि सभी लोग अपनी अंतरात्मा को जगाएं और उसके हिसाब से काम करें। आइए अपने कर्म भूमि पर, अपने अपने एरिया, अपने अपने क्षेत्रों पर, और जहां आप सचमुच ही हाथ जोड़कर हम लोगों से वोट मांगते हैं, वहीं आकर आप हाथ जोड़कर सभी से उनकी समस्याएं पूछें, क्योंकि जो शक्ति आप लोगों को हम लोगों ने वोट के रूप में दे रखी है, वो कर्म आप ही कर सकते हैं। हर इंसान छोटी छोटी अपनी हैसियत के हिसाब से करने की कोशिश कर रहा है, पर यस, इस प्लेटफॉर्म से हम सभी नेताओं को नमन भी करते हैं। बहुत सारे नेता दिन रात काम कर रहे हैं और उनके साथ जुड़े हुए सभी उनके कर्ताओं से, उनके जो वॉलेंटियर्स हैं उनसे भी हम लोग रिक्वेस्ट करेंगे कि ये पैंडेमिक है, ये निकल जाएगा, वक्त निकल जाएगा, पर सब हम सब अपने अपने कर्मों को याद रख के उसी के साथ जी पाएंगे। तो धन्यवाद। और यहाँ पर एक मैं आमंत्रित करना चाहूंगी, बोलने को बहुत कुछ है, आई एम स्टॉपिंग माई सेल्फ। थैंक यू नीलम जी। और मैं यहाँ आमंत्रित करना चाहूंगी हमारे आज के दूसरे स्पीकर डॉक्टर नवीन चंद कनपाल जी को। डॉक्टर नवीन, यू कैन कम अलाइव। डॉक्टर नवीन, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? नवीन जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, डॉक्टर आदित्य, डॉक्टर मोनिका, अनम्यूट कर सकते हैं डॉक्टर नवीन जी? डॉक्टर नवीन, डॉक्टर नवीन आप अपनी वीडियो अपना कैमरा ऑन कीजिए। आप अनम्यूट करने की कोशिश करिए। डॉक्टर नवीन आप अपना माइक ऑन कीजिए। डॉक्टर आदित्य, कैन यू हेल्प आउट? हमारे पार्टिसिपेंट्स में आ ही नहीं रहे हैं, किसी के नहीं, नवीन लिखकर भी नहीं आ रहे। नवीन जी, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? हम आपको अनम्यूट नहीं कर पा रहे हैं। सर, आप अपने आप को एक बार अनम्यूट करिए।
डॉक्टर नवीन आप हम आपको देख पा रहे हैं, आप अपना माइक अनम्यूट करने की कोशिश कीजिए। मैम माइक अनम्यूटेड है, वो बोले आप। डॉक्टर नवीन आप अपना लेक्चर शुरू करिए, हम आपको देख भी पा रहे हैं और आपका माइक भी अनम्यूटेड। डॉक्टर आदित्य उनका माइक अनम्यूट कीजिए, हमें वो म्यूट दिख रहा है। मैम वो अपना माइक, एक बार ये सर अपना माइक अनम्यूट कर लीजिए, हम लोगों ने अनम्यूट किया हुआ है। डॉक्टर नवीन आप अपना माइक अनम्यूट कीजिए। डॉक्टर नवीन आप अनम्यूट करिए, हम आपको देख पा रहे हैं, आप अपनी तरफ से अनम्यूट कीजिए। डॉक्टर नवीन आपका कैमरा ऑन है, आपका माइक अनम्यूट कीजिए।
नवीन जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं. नवीन जी नवीन जी योग स्पोर्ट्स के नाम से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनको डॉक्टर आदित्य अनम्यूट कर दीजिए. यस डॉक्टर नवीन, मेरी आवाज आ रही है? बिल्कुल आ रही है और आप हमारे साथ बिल्कुल जुड़े हुए हैं. तो आज का टॉपिक वैसे ही आपका बहुत इंटरेस्टिंग है, तो आप यू जस्ट गो अहेड, फ्लोर इज ऑल योर्स. सर आप अनम्यूट करिए अपने आप को. ठीक है सर. हेलो जी, हम सुन पा रहे हैं. हाँ जी नवीन जी, मेरी आवाज आ रही है? बिल्कुल आ रही है जी. जी नवीन जी, हम सुन पा रहे हैं. मैं विजिबल हूँ या नहीं हूँ मैम? दिखाई दे रहा हूँ? हाँ जी दिखाई दे रहे हैं बिल्कुल. मिस जी नमस्कार, क्षमा चाहता हूँ थोड़ी सी टेक्नोलॉजी की इतनी समझ न होने के कारण या मान लीजिए नेटवर्क की कोई इशू है. मैं प्रारंभ करता हूँ आज अपने इस टॉपिक को. उससे पहले योगे चित्तस्य पदे वाचा मलं शरीरस्य च वैद्येन योपाकरोतुं प्रवरं मुनीनां पतञ्जलिप्राञ्जलिरानतोऽस्मि. अखण्डमण्डलाकारम् व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः तस्मै श्री गुरवे नमः तस्मै श्री गुरवे नमः. ओम सभी को नमस्ते. बड़ा सौभाग्य का दिवस है कि दिल्ली विश्वविद्यालय के अंतर्गत देशबंधु महाविद्यालय में यह योग मंत्रालय के नाम पर 21 दिन तक चलने वाला यह अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के उपलक्ष्य में यह जो कार्यक्रम आयोजित किया गया है, मैं इस परिवार के सबसे बड़े मुखिया प्राचार्य महोदय राजीव सर को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ. साथ ही पूरी उनकी जो टीम है और इस टीम की जो मुख्य
सूत्रधार हैं अंजुम मैम, आपका विशेष रूप से धन्यवाद कि आपने मुझे इस अल्पज्ञ को व्याख्यान मेरे व्याख्यान को सुनने के लिए आप सभी को आमंत्रित किया। मैं यथाशक्ति यथा ज्ञान से मैं कोशिश करूंगा कि सभी को प्रसन्न कर पाऊं या अपने ज्ञान से सभी को अभिभूत कर पाऊं, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। साथ ही आपकी पूरी की पूरी जो टीम गुप्त रूप से पीछे से कार्य कर रही है, मैं विशेष रूप से उनका धन्यवाद करना चाहूंगा क्योंकि वो इतने बड़े कार्य को एक संयोजित रूप से एक सुचारू रूप से चला रहे हैं, उनका विशेष रूप से। और साथ ही विक्रम सर जिनके माध्यम से मेरा आप लोगों से परिचय हुआ, मैं सभी को अपने हृदय से प्रणाम करता हूँ। आज मैं जिस विषय के लिए मुझे यहाँ आमंत्रित किया गया है वह भी एक योग का एक विषय है, मंत्र योग। और मंत्र योग का शरीर के सप्त चक्रों पर कैसे प्रभाव पड़ता है, अलग प्रकार के आपने आज तक मेरे से पूर्व जितने भी विद्वानों ने अपने अपने व्याख्यान दिए हैं, सबने योग को अपने अपने तरीके से बहुत अच्छे से शास्त्रोचित परिभाषित किया है। और मैं मानता हूं कि उनकी व्याख्या कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में क्षण क्षण आगे बढ़ते हुए हमारे जितने सुधी श्रोता जन यहाँ बैठे हुए हैं उन सबको कहीं ना कहीं ज्ञान की परिकाष्ठा में तोलते हुए उनको किसी न किसी प्रकार से बहुत सदैव सत्प्रेरित होकर आगे ले जाने का मार्ग प्रशस्त करें। योग प्राचीन धरोहर है यह हम सब जानते हैं। योग एक प्राचीन परंपरा के अंतर्गत एक ऐसा विज्ञान है जिसके बारे में आज दुनिया रिसर्च कर रही है, और मैं मानता नहीं कि उनको रिसर्च, ये मेरा अपना मत है कि मैं उसको साइंटिफिक तरीके से दूं या इसको ऐसा दूं। हमारे ऋषियों ने रिसर्च करके अपने ज्ञान को पूरे पूर्ण रूप से उसको अपनी परिपाटी में अपने परिप्रेक्ष्य में ढाल करके सब कुछ उसका, चाहे आप प्रायोगिक शिक्षण हो, चाहे उसका थ्योरिकल पाठन समरी वाला समीक्षात्मक अध्ययन हो, वह दोनों को अच्छे से उसको खरा कसौटी पर उतार करके तब उसको प्रेषित किया। मैं मान सकता हूँ कि हमारी कोई ना कोई किसी न किसी प्रकार की त्रुटि हो सकती है वैज्ञानिक अनुसंधान करने में आज भी, पर हमारे ऋषियों की दी हुई चीज किसी भी प्रकार से त्रुटिपूर्ण नहीं है। हो सकता है कि हमें समझने में उसे बहुत समय लगे। योग साधना के अंतर्गत मंत्र योग एक विशेष रूप से प्रभावी है। मैं मानता हूं कि बहुत सारे लोग अलग प्रकार से योग की परिपाटी को साधते हैं। मैं तो योग का एक विद्यार्थी होने के नाते आपको ये बात कह सकता हूं कि किस प्रकार से आप योग की इस खरी योग की इस परिपाटी को या योग की इस विधा को आप ग्रहण कर सकते हैं। हमारी ऋषि परंपरा, हमारी आचार्य परंपरा, हमारी योग परंपरा हमें इस प्रकार के लिए निर्देशित करती है कि हम हर एक चीज के लिए, हम उठने से लेकर प्रातः काल, उठने से लेकर रात्रि के शयन तक किस प्रकार से मंत्रों का प्रयोग करते हैं। आज हम गुड मॉर्निंग पे जरूर आ गए हैं, वापस कोरोना काल में नमस्ते शरीफ करा दिया है, एक डिस्टेंस का जो हमें फासला दिया है कि दो गज की दूरी वो एक जरूर दे दिया गया है। पहले के लोग, आज हम लोग गमछा ऐसा तौलिया कहते हैं, दुपट्टा कहते हैं, ब्राह्मणों के पास पहले से पूर्व काल में देखते हैं हर प्रकार से लोगों के पास। आज हम धीरे धीरे मास्क के बहाने वापस उसी दिशा में आ रहे हैं, यह निरंतर धुरी है, विश्व गोल है। हम पढ़ते थे इस अपने सामाजिक विषय में कि हाँ भाई एक इसकी धुरी है, धीरे धीरे ऊपर से नीचे चलेंगे और एक बार फिर वापस चलेंगे। हमारी देश की, हमारी दिव्य ऋषियों की जो परंपरा या देन है, शिक्षा की जो एक अभूतपूर्व जो उनकी कहते हैं उनका एक ज्ञान है, उस ज्ञान को किस प्रकार से विश्व पटल पर रखने में समर्थ है, यह हमारी योग परंपरा भी एक उसमें विशेष रूप से अपना योगदान देती है। मैं बता दूं मंत्र योग के बारे में मुझे कल सब चक्रों पर, मैं ज्यादा समय नहीं लूंगा आप लोगों का, पर मैं विशेष रूप से जो मेन मेन चीजों पर आपको बताऊंगा मंत्र का प्रभाव कहां से। हमारे जितने वेद हैं, जितने शास्त्र से मंत्रों के अधीन, मंत्र के अधीन ब्राह्मण है, मंत्र के अधीन देवता है। हम जिस भी किसी भी उपासक हो सकते हैं, हम किसी भी देवता को मानते हैं, अगर हम किसी भी प्रकार से व्यक्ति विशेष किसी भी एक आध्यात्मिकता की ओर आगे बढ़ता है, और बढ़ने के साथ साथ आप देख सकते हैं किस प्रकार से कोई भी उसका इष्ट, हम कहते हैं कोई भी इष्ट अगर मानता है किसी भी अपने गुरु या किसी परंपरा से आता है तो किसी न किसी मंत्र का जाप जरूर करता है।
मानसिक शांति। मैं मानता हूँ शारीरिक शांति बहुत जरूरी है, इन कर्मों को करने के लिए पहले हमें स्वस्थ होना जरूरी है। योगासन योगासन करना, योग के और आयामों को करना, षटकर्मा इत्यादि कर्म करना बहुत जरूरी है हमारे लिए। पर जब हम इन चीजों से ऊपर आते हैं, बच्चा फर्स्ट में पढ़ता तो यानी कि फर्स्ट में रहता है, जब उसका ज्ञान डेवलप होता है हम देखते हैं कि वाकई ये 60% से ऊपर आ गया है या 100% बच्चा अच्छा कार्य कर रहा, तो हम उसे अगली क्लास के लिए मोटिवेटर दे। आप सेकंड क्लास में आए, थर्ड क्लास में आए, आप पांचवी कक्षा पहुंच गए, आप दसवीं में पहुंच गए, आप अपने यहाँ से जाने के बाद कॉलेज में आप जाएंगे तो आप स्नातक हो चुके हैं, स्नातक होने के बाद आप आगे की जितने आईएएस अध्याय करते हैं। इसी प्रकार से मंत्री हो, आपने कभी देखा कि महर्षि अरविंद या स्वामी विवेकानंद जी के बारे में कभी कोई आज तक जितने भी लोग हैं उन्होंने कभी उनका कोई ऐसा पोज देखा नहीं होगा कि जो शीर्षासन होंगे, पर महर्षि के नाम क्या रखते हैं आप देखिए किस प्रकार से उन्होंने कैसी साधना की होगी, राजयोग को कैसे अपनाया होगा, कैसे किस प्रकार के योग को उन्होंने अपना करके आगे अपने जीवन को यापन किया होगा, किस प्रकार से वो एक सामान्य व्यक्ति से महर्षि अरविंद तक पहुंचे होंगे, स्वामी विवेकानंद तक पहुंचे होंगे, उसको होगा उस तो तप है। मैं बताता हूँ प्रातःकाल उठते के साथ हम मंत्र का जप करते हैं, सायंकाल में सोते के मंत्र का जप करते हैं, हमारे जीवन में मंत्रों का क्या प्रभाव है या किस प्रकार से हम, मैं प्राचीन काल के बारे में लेके चलूंगा थोड़ी सी आपको, फिर धीरे धीरे हम उसको अपडेट करेंगे आज के युग में उसकी आधुनिकता में क्या उसका प्रयोजन है। सर्वप्रथम पहले जब हम मंत्र योग करते थे कि पहले हमारी बीमारियां नहीं हुआ करती थी कि हाँ भाई ऐसी आज कोरोना जैसी बीमारियां बहुत सारे कैंसर करिए, हमारे आयुर्वेद शास्त्रों में इनका वर्णन है, कर्म योग का वर्णन है, और वो मंत्रों के विधान द्वारा आज आप मंदिर में जाते कोई छोटा बच्चा मां नजर मंत्र वाले जाती है, नजर का कोई टीका है, नजर की कोई गांठ या नजर का कोई ना कोई धागा लेके आती है, उस पर क्या होता है ब्राह्मण के दिया हुआ एक मंत्र, एक कोई शक्ति, एक आध्यात्मिक ऊर्जा, एक सात्विक ऊर्जा, एक सकारात्मक ऊर्जा जिसका हम सभी अनुपालन करते हैं। आज आप देखिए जितने भी संस्कार हमारे चलते हैं, सोलह संस्कार जो कहे गए शास्त्रों में, वो मंत्रों के बिना अपूर्ण कहे जाते हैं, क्यों? मंत्र की इतनी शक्ति है। हमने कहा मंत्र को एक आध्यात्मिक दृष्टि से देखा है, आज हम मंत्र को उसकी दूसरी दृष्टि देखने का प्रयास कर रहे हैं, शुद्धता के साथ उसके उसकी नियमितता के साथ उसके साथ साथ उसका आप जो भी अगर हम कहें स्वास्थ्य की दृष्टि से हम मंत्रियों का जो यहाँ प्रयोग कर रहे हैं उसका मेन लक्ष्य हमारा जो है वो है स्वास्थ्य और श्री की प्राप्ति। स्वास्थ्य मतलब कि शरीर का सुख, सबसे बड़ा सुख जो है शरीर है। अगर हम स्वस्थ हैं तो सब कुछ करते हैं, बल पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं, बोल सकते हैं, आपकी जो भी हमारी मानसिक रूप में अगर मन पर अगर कोई नकारात्मक विचार जाता है, नकारात्मक विचार को आज के हिसाब से कह सकते हैं, आज की भाषा में कहते हैं वायरस, एक कोई भी वायरस अगर नकारात्मक निगेटिव होता है हमारे तो आप देख सकते हैं किस प्रकार से वो धीरे धीरे नकारात्मक, तो अगर हम किससे ईर्ष्या करते हैं तो किस प्रकार ईर्ष्या बढ़ती चली जाती है, उससे प्रतिद्वंदता बढ़ती चली जाती है, उससे किसी प्रकार का द्वेष बढ़ता चला जाता है, उससे किसी प्रकार का राग बढ़ता चला जाता है। अगर हम उससे प्रेम करते हैं धीरे धीरे वो प्रेम धीरे धीरे उससे चाहे शारीरिक हो चाहे आध्यात्मिक हो चाहे सात्विक हो चाहे मित्रोद्भाव हो चाहे मातृद्भाव हो चाहे पितृद्भाव हो किसी न चाहे भगनीद्भाव हो चाहे किसी प्रकार का प्रेम वो धीरे धीरे बढ़ता चलता है। इनके लिए कहीं ना कहीं सबसे पहले हमें मानसिक रूप से तैयार होना, अगर हम मन से तैयार है मुझे ये संकल्प लेना है कि आज ये कर्म करूं या मैं ये इस कर्म को कर सकता हूं कर सकती हूं, तो देखिए मंत्र हो चाहे कोई भी विधा हो कोई भी विद्या हो वो धीरे धीरे आप मंत्र योग के बारे में जी, हम जिस प्रकार से हम उससे कार्य को करते हैं और मंत्र योग के माध्यम से हम किस प्रकार से पुराने रूप में बता रहा था कि किस प्रकार से जो पुराने लोग झाड़ फूक इत्यादि करते थे, हर प्रकार के मंत्रों का क्या प्रयोग स्वास्थ्य की दृष्टि से नहीं किया जाता था, आध्यात्मिक दृष्टि से किया जाता था, मारण सम्मोहन उच्चाटन बहुत प्रकार की विधियां, बहुत प्रकार के बीज मंत्र, गायत्री मंत्र, बहुत प्रकार के वेद मंत्र, बहुत प्रकार के संस्कारों के लिए अलग अलग प्रकार के अलग मंत्र, उनका एक अलग प्रकार का एक अलग अलग तरीका एक मेथड है करने का, इस प्रकार से मुझे कर। अब हम आते हैं आज की स्वास्थ्य की दृष्टि से, मैंने बताया सप्त चक्रों, सबसे पहले मंत्र की दृष्टा, मंत्र शब्द का मैं अर्थ बताऊंगा, मन्नात जायते इति मंत्र, जो मन से आपकी रक्षा करता हो,
अब मन से कैसे रक्षा करते हो? आप अगर मानसिक रूप से स्ट्रांग हैं, अगर मन से आप परिपक्व हैं, तो कोई भी कार्य कर सकते हैं, कोई भी कार्य आप कीजिए। मुझे पता है कि आप स्वास्थ्य की दृष्टि से, अगर शारीरिक रूप से मानसिक या शारीरिक रूप से हम उसे प्राप्त करने में समर्थ हैं। मैं पहली चीज बताऊंगा कि हम मंत्र योग का उपयोग करने के लिए हमें क्या क्या चीज चाहिए। मंत्र की जो शक्ति है वह विशेष रूप से किस प्रकार से फलदायी होगी, मैं आपको बताऊंगा। सर्वप्रथम अगर हम चाहें कि मंत्र के आचार्य कौन है, मंत्र के बहुत सारे आचार्य कहे गए जिन्होंने मंत्र को साधना सिद्ध किया, नारद, अंगिरा, बृहस्पति, आचार्य शुक्र, शुक्राचार्य, बहुत प्रकार के बहुत ऋषि हुए जिन्होंने अलग अलग प्रकार से उसकी साधना की, चाहे तंत्र विद्या के रूप में की, तंत्र शास्त्र के रूप में की, चाहे किसी भी प्रकार से उन्होंने साधा, चाहे सात्विकता के किसी को आशीर्वाद देने के रूप में किया, पर उसको साधना की। साधना करने के बाद उन्होंने मंत्रों का प्रयोग किया। आयुर्वेद में कहते हैं कि दुआ और दवा निःशुल्क देनी चाहिए, वो इसीलिए कही जाती थी, वो उसका प्रयोग होता था, वो लोग मानते थे। आज हर एक चीज के लिए हम शुल्क लेते हैं। अगर दवा निःशुल्क आप दें तो आत्मा के साथ दी हुई चीज परिपूर्णता, अगर किसी का दिया हुआ श्राप भी अगर वो उसने दिल से देता तो वो लगता है, तो क्यों ना अगर मंत्र का प्रयोग हम करें या मंत्र का प्रयोग हम अपने जीवन में अच्छे रूप से करें, सुचारू रूप से करें, तो किस प्रकार से उसका प्रयोजन या लाभ मिलेगा। मैं पहले चीज बताऊंगा कि मंत्र के 16 अंग बताए गए हैं। साधना ऐसी नहीं होती, एक प्रश्न पूछा साथ में ही कि मंत्र जब कैसे सिद्ध किया जाए, साधना का एक तरीका है। अगर हम कोई योग करते हैं, भोजन बनाते हैं, मैं एक सामान्य सा आपको उदाहरण देता हूँ, भोजन बनाते हैं उसके लिए कितनी शुद्धता रखते हैं, एक स्थान होता है, आप कमरे के अंदर नहीं बनाते, उसकी एक दिशा होती है, दिशा के बाद उस भोजन को बनाने का तरीका है, उसमें क्या रेसिपी जिसे हम कह सकते हैं, किस प्रकार के व्यंजनों में उसमें किस प्रकार समावेशित करेंगे या उसमें किस प्रकार के मसाले का प्रयोग करेंगे वह और स्वादिष्ट बने, उसके बाद हम भोजन करते हैं, तो भोजन करने के बाद उस व्यक्ति जो करता है किस आचरण से या किस श्रद्धा के साथ उसे भोजन करवा रहे, अतिथि देवो भव की भावना से करवाते हैं, उसके बाद वो भोजन करता है और किस प्रकार के शरीर पर लगता है। आपने देखा बहुत सारे भोजन करने के बाद कृशकाय रहते हैं, बहुत पतले रहते हैं, और देखा कि बहुत सारे कुछ भोजन भी नहीं करते पर मस्त रहते हैं, तो खुद अच्छे स्वस्थ भी रहते हैं। एक भोजन की परिपाक एक छोटी सी चीज हमें इतना जब कुछ दे सकती है तो मंत्र शक्ति क्या नहीं दे सकती। सबसे पहले मंत्र के लिए 16 अंग बताया, मैं उसके बारे में आपको बताऊं। भक्ति सबसे पहले आपकी उसके प्रति श्रद्धा होनी चाहिए, किस प्रकार से आप जिस प्रकार से आप पूज रहे हैं उसी प्रकार से उसका आपको प्रयोजन या प्रयोग किस प्रकार से लाना है, किस प्रकार की आप सात्विक ऊर्जा के साथ कर रहे हैं, नकारात्मक ऊर्जा के साथ कर रहे हैं, आप तामसिक ऊर्जा के साथ उसका प्रयोग कर रहे हैं। भक्ति के बाद उसके बाद शुद्धि, किस प्रकार से हम उसका शुद्धिकरण कर सकते हैं, हमें किस शुचिता के साथ मंत्र का जप कर रहे हैं। भोजन बनाते हैं, यानी कि गंदे हाथों से बना ले भोजन, शुद्धता होती है। शुद्धता के बाद हम तीसरे नंबर पे आते हैं आसन, कहां पर, कोई एकांत स्थान पर। आप देखें कि पहले ऋषि मुनि एकांत तप करते थे अकेले में, साइकोलॉजी लेवल से अलग। आज हम लोग फोन को उठाते हैं, फोन करते थे, कितना मेंटल मानसिक तनाव हमारे पास है, तब ऐसा था नहीं, दिव्य दृष्टि थी, वहां गए ऋषियों के साथ, तो आपका सबसे पहले सामाजिक से आप दूर हुए, आपका मन एकाग्र किया गया, वो काउंसलिंग तो थी। मंत्र शक्ति जो आज हम काउंसलिंग करते हैं किसी बच्चों के, काउंसलिंग करते क्या है, सेम चीज वही, तो वो काउंसलिंग का एक तरीका था। फिर एक आसन, शुद्धिकरण, उसके हर एक चीज को नेचर के साथ जुड़ा था, प्रकृति के साथ जोड़ने के साथ, तब हम उसकी उपासना करते थे और वह सिद्ध होता था। तो इसी प्रकार से 16 जो अंग बताए गए हैं, भक्ति, शुद्धि, आसन, पंचांग सेवन, आचार धारणा, दिव्य देश सेवन, इस प्रकार से 16 अंग बताए गए, हवन, बलि, जप, ध्यान, समाधि, ये लास्ट में आते हैं। अंत में सबकी मुख्य रूप से कोई भी अगर चीज हो तो वो क्या करता है, समाधिस्थ, लास्ट में मोक्ष की प्राप्ति के लिए ये सब किए जाते हैं। योग की कोई भी पराकाष्ठा को उठा के देखें, कोई भी आप कोई भी विधि को उठाकर देखें तो आपको लगेगा कि आप योग के माध्यम से किसी भी प्रकार से, चाहे कोई भी विधि उठाए, चाहे षटकर्मा के तो आप शरीर के अंतरंगों को, आप आसन करते तो शरीर को बलिष्ठ बनाने के लिए, आप किसी प्राणायाम करते तो शरीर को किस प्रकार से मानसिक और शारीरिक सुख मिले, हम हर प्रकार का आज ही भौतिक युग में, आधुनिकता के युग में
आधुनिकता के युग में किस प्रकार से हम अपने आप को सातु रख सकते हैं। आपने देखा कोरोना काल में हम लोग सभी लोग अपने घर पे बाहर का भोजन छूट चुका है, घर में सात्विकता अपने आप आने लगी है। माँ के हाथ का भोजन, बहन के हाथ का भोजन, आप स्वयं भोजन बनाने लग जाते हैं, तो देखिए किस प्रकार से आप सात्विकता आपके भोजन में आ चुकी है। उस भोजन में प्रेम है, उसमें श्रद्धा है, उस भोजन में विश्वास है, उस भोजन में शक्ति है, उस भोजन में एक तेज है। उस भोजन को करने के बाद आप बलिष्ठ हैं, आपका तेज और जागृत होता है, आपकी चमक, आपके माथे की चमक, आपका ललाट, आपके चेहरे का जो वो दिखता है कि आपका भोजन कैसा है, किस प्रकार से सात्विकता से आप भोजन करते हैं, किस प्रकार से आप कार्य करते हैं। साथ ही मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा जो हमारे अब जो सप्त चक्र है, सप्त चक्रों के बारे में अगर मैं आपको कहूंगी किस प्रकार से सप्त चक्रों का हम अपने शरीर पर प्रभाव, आपको सभी को पता है कि सप्त चक्र कौन कौन से हैं, आप सभी जानते हैं। मैं सभी सप्त चक्रों के बारे में आपको एक सामान्य सा परिचय दे दूं कि आप नीचे से प्रारंभ करते हैं और सहस्रार चक्र चलते हैं। सप्त चक्र में मूलाधार से लेकर और सहस्रार चक्र तक हम लोग जब चलते हैं तो सबसे पहले मूलाधार चक्र, मूलाधार चक्र के बाद हम चलते हैं स्वाधिष्ठान, स्वाधिष्ठान के बाद मणिपूरक, मणिपूरक के बाद अनाहत, अनाहत के बाद विशुद्धि, विशुद्धि के बाद आज्ञा और आज्ञा के बाद सहस्रार। अब आता है कि इन्हें हम अपने शरीर पर कैसे प्रभावित करें, जो आज का मुख्य विषय है। अभी तक तो मैंने कुछ सामान्य बातें बताई परिचर्चा के रूप में, किस प्रकार से अब देखो मंत्र साधना कोई सामान्य साधना नहीं है। अगर आप सोचें कि मैं बैठ करके मंत्र साधना करें, आपके हाथ पर बहुत दर्द है, बहुत किसी प्रकार का आपको तनाव है, आप मंत्र साधना के लिए बैठे, आप जो चाहते हैं वो नहीं हो पाएगा, पर आपको रिलीफ फिर भी मिलेगा, बिकॉज क्योंकि जब आप कार्य कर रहे हैं तो आपका ध्यान कहीं ना कहीं डाइवर्ट हुआ है उस मंत्र साधना के लिए, मंत्र प्रयोग के लिए। अब मैं आपको बताऊं, आप मेरे को एक प्रश्न भी किसी ने पूछा था, मैं साथ साथ ही उसका उत्तर भी दे दूं कि मंत्र जप को कैसे सिद्ध करें। आपने किसी भी आसन में कभी देखो, वैसे हमारे शास्त्रों के अनुसार मंत्र को साधने के तीन प्रयोग या तीन समय बताए गए हैं। सभी लोग योगासन इत्यादि सब करने के लिए दो समय प्रातःकाल और सायंकाल बताते हैं, प्रातःकाल को सभी, प्रातःकाल की बेला, मध्यान्ह काल की बेला, और मध्यान्ह काल के बाद तीसरी जो बेला है वो है सायंकाल की बेला। इन तीन वेलाओं में अगर आप देखें, इन तीन वेलाओं में हम मंत्रों का जप करते थे। जो गृहस्थ नहीं होते, ये गृहस्थ के लिए केवल दो समय है, मैं समझ सकता हूँ आप सभी गृहस्थ हैं, या ब्रह्मचर्य अवस्था में जो विद्यार्थी है या जो युवा छात्र हैं, वो तीन समय कर सकते हैं, जिसे हम लोग संध्योपासन विधि कहते थे या मंत्र जप की एक विधि होती थी कि किसी प्रकार से ईश्वर का ध्यान करें और शारीरिक और मानसिक तनाव से दूर रहें। आज भी मैं बहुत सारी रिसर्च है, चाहे आप हिंदुस्तान में कहें, हिंदुस्तान में तो कम रिसर्च होती है शोध, विदेश में ज्यादा शोध है इनके ऊपर। आप देखें कि शोध जो होते हैं उनमें ये निकल के आया कि संस्कृत का विद्यार्थी था, नासा के वैज्ञानिकों वो कहते हैं कि संस्कृत की भाषा सबसे सुंदर, सबसे सुमधुर और कर्णप्रिय है, कानों को सुंदर लगने वाली। मैं किसी भाषा का विद्रोही नहीं हूं, पर मैं ये मानता हूं कि किस प्रकार से आप किसी एक मंत्र का आप देखें, थोड़ी देर आप कोई भी एक मंत्र जपते, धीरे धीरे आपको जपते जपते आपको याद हो जाता है और आप उसको जपते हैं तो आपको बहुत आनंद मिलता है। कोई भी एक श्लोक, कोई भी एक मंत्र, कोई एक चौपाई, कोई एक दोहा आप किसी को जपें, चाहे ओम करते हैं, आप एक योग सिंपल सा एक सामान्य क्रिया, जब आदमी बहुत तनाव होता है तो ओम करता है। अब ओम किसी न किसी चक्र से जुड़ा जरूर है, परंतु हम योग में अगर हम एक ओम भी करते हैं तो हमें मानसिक तनाव, हम लोग कहते हैं कि अगर हम भ्रामरी प्राणायाम करते हैं या ओम करते हैं तो हमारा मानसिक तनाव दूर होता है। अगर हम प्रतिदिन, हमें अब देखें कि किस प्रकार से, मैंने आपको जो सप्त चक्र बताए, सप्त चक्रों के माध्यम से किस प्रकार से हम अपने जप को या किस प्रकार से मंत्र शक्ति को अपने शरीर को एक तेजोवान, शक्तिवान बना सकते हैं। ये जरूरी नहीं कि कहता है कोई आदमी जिम जाए तभी वो बलिष्ठ बने। आपकी ऊर्जा, आपकी वाणी सबसे बलिष्ठ है। अगर आपने अपनी वाणी से किसी को जीत लिया तो समझे कि आपने विश्व को जीत लिया। बहुत लोगों की वाक शक्ति बड़ी प्रबल होती है, विशुद्धि कंठ उनका बहुत प्रबल, बहुत प्यारा होता है। आप देखें कभी कभी किस प्रकार से इतने प्यार से बोलते हैं कि आपको लगता है कि वाकई आप बोलते रहिए और मैं सुनता चला जाऊं। ये कब आता है, जब आपका विशुद्धि कंठ है, विशुद्ध चक्र जो है वो चक्र एकदम जागृत अवस्था में। सर्वप्रथम चले थे कहां से, मूलाधार चक्र। हम उसका जो मूलाधार चक्र का जो जप मंत्र है वो है लम। हम 108 बार लम
लम लम लम लम लम, ऐसे जप का अगर हम जप करते हैं तो आप देखें कि हम उस प्रकार के जप को करने में कितने समर्थ हैं, और धीरे धीरे अगर आप देखें कि हम हर प्रकार से अगर हम इस प्रकार से जप का जप करते हैं या ध्यान करते हैं तो आप देखें कि धीरे धीरे मणि आपके जो जिस चक्र पर आप जिस चक्र का बीज मंत्र को आप जप करें उस चक्र को जागृत करने में किस प्रकार से आपको सहायता मिलती है, और देखिए किस प्रकार से जागृत हो। अब मैं मूलाधार चक्र की बात कर रहा हूं। अगर आप इस मंत्र का जप करते हैं तो आप देखिए कि मूलाधार चक्र हमारा है कहां पर, गुदद्वार के पास है। बहुत सारी बीमारियां आपको पता है पाइल से रिलेटेड है, बहुत सारी बीमारियां हैं जो गुदद्वार से रिलेटेड होती है। धीरे धीरे वो मंत्र शक्ति से धीरे धीरे शांत होकर के वो एक सात्विकता के रूप में आ जाती है। दूसरा जो चक्र है हमारा, उस चक्र के बारे में बताएंगे हम आपको। और इसका हाँ, इसका एक जो देवता है वो देवता है गणेश, और गणेश आपको पता है कि हम जो कहते हैं सिद्धिदायक है। आज मैं आपको बता दूं जो डायबिटिक की प्रॉब्लम है ना वो हम लोगों की देन नहीं है भौतिकवादी में, शायद आप लोग मेरे से ज्यादा जानते होंगे। भगवान गणेश जी को भी डायबिटिक की प्रॉब्लम थी, वो भी डायबिटिक थे, मधुमेह की बीमारी उन्हें भी थी। किस प्रकार से आप उनके श्लोक को आप देखें तो श्लोक के अर्थ में आपको मिलेगा गजाननम भूत गणादि सेवितम कपित जम्बू फलचारु भक्षणम। वो भक्षण जो करते थे कपित जम्बू माने जामुल फलचारु, इन चारों का भक्षण करते थे। क्यों? लड्डू ज्यादा खाते थे, तो ऐसा नहीं है। और इन श्लोकों में इन मंत्रों में ही निकालते हैं, हम कहते हैं बस भगवान को नमस्ते, गणेश जी को नमस्ते, माँ पार्वती को नमस्ते, सभी को नमस्ते करते हैं। तो भगवान गणेश रिद्धि सिद्धि का जाता है, प्रारंभ वहीं से होता है। देखिए कितना लॉजिक और किस प्रकार से साइंटिफिक तरीके से पहले देवता को वहां रखा हुआ है, और किस प्रकार से कि हमारी मुख्य बुनियाद पेट से रिलेटेड कॉन्स्टिपेशन से जब उससे नीचे की जितनी भी हमारी प्रॉब्लम है वो दूर हो, किस प्रकार से हम इसे धीरे धीरे से प्रारंभ कर सकते। दूसरा जो चक्र है हमारा वो है स्वाधिष्ठान चक्र, और स्वाधिष्ठान चक्र का जो मंत्र है वह वम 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 वम। स्वाधिष्ठान चक्र को चाहे पुरुष के जननांग हो, चाहे स्त्रियों के जननांग हो, चाहे माता की मातृशक्ति हो जो गर्भ धारण करती है, चाहे पुरुष शक्ति हो जो तेज को धारण करता है, वह शक्ति हमें स्वाधिष्ठान चक्र। कुछ हार्मोन डिसबैलेंस की प्रॉब्लम आती है या किसी प्रकार की पुरुषों में बहुत सारी प्रॉब्लम होती है तो वो दूर इस मंत्र के प्रभाव से उस पर शरीर पर उसका प्रभाव पड़ता है। इस मंत्र से वो इस चिकित्सा के द्वारा मंत्र चिकित्सा के द्वारा उसको आप धीरे धीरे दूर करने में सामर्थ्यवान हो सकते हैं। इसका जो देवता है उस शांत उस मंत्र के साथ कौन से देवता का हमें कौन से देवता का हमें पूजन करना चाहिए, कौन से देवता को हमें उसका ध्यान करना चाहिए। जब देखा हमने स्वाधिष्ठान चक्र है, यहाँ पर हमारा ब्रह्म और सावित्री, आपने देखा जो ब्रह्म है सृष्टि के पालन करता है। देखिए किस प्रकार से साइंटिफिक तरीके से एक एक चीज को वहां पर समावेशित किया गया है कि लिंग हो या योनि हो उसके पास में हमारा स्वाधिष्ठान चक्र होता है, वहां का जो देवता है वो ब्रह्म और सावित्री है। सावित्री ऊर्जा देने वाला, जो गायत्री जब करते हैं सभी लोग तो सावित्री ऊर्जा देने का कार्य करता है, ब्रह्मा जो सृष्टि का निर्माण करते हैं। इस प्रकार से हम इनको, और मैं एक चीज बता दूं इसके साथ साथ, इनके जो देवता है जो पहले वाले का जो देवता है जो उसके जो मूलाधार का है एक एनर्जेटिक है। आपने देखा होगा कि मैं आज आपको एक चीज इसके साथ और जोड़ू, ये विषय नहीं है, विषय से हटकर बताऊं कि आपने देखा होगा कि जब अखाड़े में या पुरुषों को कहा जाता है कुश्ती लड़िए तो उनको केवल लंगोट के लिए कहा जाता है कि लंगोट पहने, वो रक्त वर्ण का होता है, तो मंगल उसका देवता है। वो एक एनर्जी देता है, एक हमें एक आत्मविश्वास देता है कि हाँ कॉन्फिडेंट मैं जाऊंगा, मैं बोल पाऊंगा नहीं बोल पाऊंगा, अगर मेरी एनर्जी अच्छी है या मेरा मंगल देवता बहुत प्रसन्न है तो मैं बहुत अच्छे से कार्य कर सकता हूं, या उस चक्र को जागृत करने में मैं बहुत मुझे बहुत सहयोग प्राप्त हो सकता। इस को जागृत करने के साथ साथ हम देखेंगे यह हट योग को जागृत हट योग सिद्ध करता है। कौन सा योग सिद्ध करता है मैं इसके बारे में बता रहा हूँ, ये मूलाधार के बारे में। अब स्वाधिष्ठान के बारे में, स्वाधिष्ठान जो मंत्र मैंने बताया आपको योग इत्यादि, तो ये तंत्र योग का काम करते, जो तांत्रिक लोग होते हैं हमारे सिद्ध पीठ से कामाख्या सिद्ध पीठ है, कुछ लोग अमावस्या के दिन तंत्र प्रयोग करते हैं या तंत्र शास्त्र का ज्ञान रखते हैं, वो तंत्र योग के लिए स्पेशल स्वाधिष्ठान चक्र पर ध्यान केंद्रित करके उसका प्रयोग करते हैं। तीसरा हमारा जो चक्र है वो है मणिपूरक, और मणिपूरक हमारे नाभि स्थान है, शास्त्र में कहा गया है नाभि समीपे अमृतस्य कुंडम,
नाभि के समीप जो है नाभि से बहुत सारे हम ये सेंट्रल गवर्नमेंट आपको आज के युग में बताना चाहूं तो यह एक हमारी केंद्र की सरकार है। अगर नाभि सही है नाभि के आसपास का सभी भाग ठीक है तो आप समझ सकते हैं कि किस प्रकार से सेंट्रल गवर्नमेंट हमारी अभी परिपक्व और अच्छी बनी है तो हमारी जो राज्य सरकार है हाथ पैर कान नाक कर्म इंद्री ज्ञान इंद्री ये सभी आप इसे इसे किस प्रकार से आप उसको ठीक कर सकते हैं ये आपके ऊपर है। इसका जो जो उसका मंत्र है वो है रम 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 इसको करने के साथ साथ और इसका जो देवता है उसका मणिपुरक का वो है विष्णु विष्णु सपत्नी है विष्णु और लक्ष्मी। नाभि अगर ठीक है सेंट्रल गवर्नमेंट अगर ठीक ठाक कार्य कर रही है तो वित्त मंत्रालय वहीं से मिलता है स्वास्थ्य मंत्रालय वहीं से मिलता है सर जितने बड़े मंत्रालय हमें मिलते हैं। अगर नाभि सही है तो आप सकते हैं नाभि के समीप पहर की जगह नाभि समीपे अमृतस्य कुंडम नाभि के समीप नाभि में अमृत कुंड होता है उसका आवाज अगर नाभि सही है तो नाभि से हम लोग पहले आपने देखा होगा नवजात शिशु है आज आपको बताता हूँ श्वास हम लोग कहाँ से नासिका से हर कोई नाक से लेते हैं मुंह से लेते हैं कंठ से लेते हैं पर अगर आप देखेंगे श्वास जो हम लेते हैं हमारा जो मुख्य श्वास लेने का जो हमारा वो है वो स्थान है वो है नाभि। आपने नवजात शिशु को देखा छोटा बच्चा आप देखना परिवार में एक साल से छोटा जो बच्चा है वो जब सोता है तो उसकी श्वास उसका पेट चल रहा होगा नाक कम चली नासिका कम चली होगी पेट ज्यादा चल रहा होगा वो उसका एक बहुत अच्छा अगर आप देखें तो नाभि से क्या होता है उसके नाभि से ये श्वास का एक केंद्र है तो यहाँ पर हमें विष्णु और लक्ष्मी जी का ध्यान करना चाहिए। इसके जो देवता हैं वो गुरु देखिए बृहस्पति को यहाँ बनाया गया क्योंकि यहाँ से एक बहुत अच्छे तरीके से आचार्य बृहस्पति जो है वो एक सात्विक गुरु कहे गए और गुरु के साथ उस गुरु के साथ और यहाँ पर क्या है हठ कर्म भी हम कर सकते हैं और राजयोग की प्राप्ति होती है। स्वामी विवेकानंद राजयोग के आचार्य कहे जाते हैं आपने देखा क्या तेज क्या ओजस्वी वाणी हमने तो कर सुना नहीं पर उनके जो ग्रंथों को पढ़ते हैं या जो उनकी पुस्तकों को पढ़ते हैं वो दिखता है कि हाँ किस प्रकार से हम उन्हें अच्छे रूप में ग्रहित करते हैं वो है मणिपुरक चक्र और मणिपुरक चक्र का मंत्र बताया रहा। उसके बाद हम आते हैं अनाहृत चक्र पे अनाहृत चक्र का जो मंत्र है वो है यम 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 हृदय धीरे धीरे आपको पता है कि सप्त चक्र हमें नीचे से मूलाधार से लेकर मूलाधार से लेकर और सहस्त्रार तक पहुंचना है शिखा स्थान तक पहुंचना है किस प्रकार से ओजस्विता के साथ आप इस कार्यक्रम को या इस जो आपकी मंत्र शक्ति है किस प्रकार से आपने देखा बहुत सारे ब्राह्मण बहुत सारे आजकल वाचक हैं कथावाचक हैं हर किसी की वाणी में उतना ओज नहीं है पर कुछ लोगों की वाणी में वाकई ओज है जो सात्विकता के साथ ये बात रखते हैं कहीं ना कहीं कोई ना कोई सिद्धि मैं उनकी बात नहीं करूंगा आप कक्षा में जाइए विद्यालय में जाइए महाविद्यालय में जाइए कोई एक ऐसा शिक्षक जरूर होगा जिसको बच्चा बार बार सुनना चाहता है। मैम प्लीज आप एक बार बताइए ना हमें लगता है बहुत बार हमें डिस्टर्ब करता है हम जाते हैं महाविद्यालयों में इत्यादि सर प्लीज एक बार बताइए हमें कभी कभी लगता है कि बच्चा बार बार हमें कोई डिस्टर्ब कर रहा है या कुछ कर रहा है पर कभी कभी हमें सुनना चाहता है उसकी मनोभावना को हमें समझना चाहिए कि विद्यार्थी किस रूप में हमें सुनना चाहता है आपकी वाणी आपका ओज ये आपकी सात्विकता के साथ आपको मिलता है। इसके लिए जरूरी है कि हम मंत्र की जरूरी नहीं है कि मैं आप ये कहूँ कि आप इसी मंत्र का उपयोग करें आप कोई भी एक मंत्र लीजिए उस मंत्र की साधना को निरत कीजिए साधना करने के बाद देखिए कि किस प्रकार से कभी कभी ऐसा लगता है कि हाँ मैं तो 2 महीने तक मैंने जप किया पर मुझे तो कोई फायदा नहीं हुआ। लोगों के प्रश्न आते हैं कि सर मैं तो लगातार एक साल हो गया आपकी भावना कैसी थी आपने क्या कभी कभी बच्चा कहता मैं पूरे साल भर पढ़ता हूँ मुझे बताइए माताएं कहती मैं साल भर पढ़ता हूँ मेरा विद्यार्थी बच्चा बहुत पढ़ता है पर किस प्रकार से वह बच्चा फिर भी पास नहीं हो पाता टीचर तो सभी को बराबर पढ़ाते हैं वो पास नहीं हो पाता या एक बच्चा वो क्लास में टॉप करता है सबसे उच्चतम जो अंक है वो प्राप्त करता है शिक्षा शिक्षक ने या शिक्षिका ने तो दोनों को बराबर अपना ज्ञान बांटा अपनी सात्विक ऊर्जा दी विद्यार्थी ने किस भावना से ग्रहण किया अरे नहीं इंटरेस्टेड नहीं है अरे नहीं टीचर बेकार है अरे नहीं मुझे नहीं पढ़ना आज मेरा सर दर्द है ये बहुत सारी भावनाएं हो सकती हैं। क्लास में कहते सर मैम मैं तो बहुत पढ़ाई की थी मैंने बहुत अच्छा लिखा था पर नहीं कर पाए कहीं ना कहीं आपकी भावना आपका विचार आपकी सात्विकता आपकी सत्प्रेरणा आपका सात्विक ज्ञान सात्विक ऊर्जा किस प्रकार से उस व्यक्ति या उस कार्य के प्रति है वो आपको दर्शाता है कि आपके आप देखेंगे अनार्थ यम और यम उसका जो अनार्थ चक्र हृदय
यहाँ पर शिव और पार्वती का वास है। शिव करुणा के अवतार है, कर्पूर गौरम करुणा अवतारम संसार सारम भुजगेंद्र हरम। आप सभी जानते हैं कितना सुंदर श्लोक भगवान शिव के लिए कहा गया है, पर शिव और पार्वती का यहाँ पर राजा कृपा हृदय से भगवान विष्णु ने कहा नाहम बसाम वैकुंठ, मैं तो कहीं बसता नहीं हूं, मैं तो केवल ही केवल जो मुझे जपता है मैं उसके हृदय में बसा हूं। ये ईश्वर भक्ति में आता है। पर हम यहाँ जब सात्विकता के साथ में सप्त चक्रों की बात करते हैं तो सप्त चक्रों में आपने देखा कि किस प्रकार शिव पार्वती का हम ध्यान करते हैं, और शिव पार्वती का एक शिव पार्वती का जो संयोग बताया गया वो मैथुनी क्रिया के लिए भी बताया गया है। शिव शक्ति का जो स्वरूप है, इनका जो देवता है वो है, जो इनका ग्रह है वो है शुक्र, और इनको करने से हृदय से हम क्या करते हैं भक्ति, भक्ति योग जागृत होता है। मैं तो बहुत हृदय की गहराइयों से आपको प्रणाम करता हूँ, मेरा हृदय भक्ति पूर्वक है इसलिए मैं आपको प्रणाम कर रहा हूँ। मैं किस प्रकार की साधना से परिपूरित हूँ या किस प्रकार की साधना को साध्य कर सकता हूँ या साध सकता हूँ, मैं इस प्रकार से किस प्रकार की भक्ति कर सकता हूँ, उससे ये दिखता है कि हाँ मैं इस साधना को साध्य करने में समर्थ हूं या नहीं। अनार चक्र के बाद हम पहुंचे विशुद्धि चक्र। विशुद्धि चक्र का जो बीज मंत्र है वो है हम हम हम। हमारी जो कंठ है वो कंठ कितना सुमधुर है, ईश्वर ने हमें एक कंठ दिया है, उस कंठ का कैसा प्रयोग करें। हम किसी से प्रेम से बोलते हैं तो वो हमारा हो जाता है, किसी से क्लिष्ट भाषा में बोलते हैं, रूढ़िता से बोलते हैं, रूढ़िवादिता होते हैं उसके प्रति रुष्ट होते हैं, या क्रोध से देखते हैं तो व्यक्ति हमसे उतना ही दूर चला जाता है। आपने देखा किस प्रकार से आप अपने जीवन को सात्विकता के साथ जी सकते हैं। सात्विकता का मतलब ये नहीं कि आप ऋषि मुनि हैं तो आप चले जाए, आप कहां, आप मैं आपको कहूं जंगल में चले जाइए, आप अपने घर में रहकर भी जी सकते हैं। आज गर्मी बहुत है, पसीना सबको है, पर जरूरी कि एसी ना चलो, आप हो सकते कोशिश करें कूलर पे या हम पंखे की व्यवस्था में सो सकते हैं, कोशिश करें साधने की। धीरे धीरे हम पहुंचते हैं अनार चक्र में, हम पहुंचे विशुद्ध चक्र में। विशुद्ध चक्र का जो है आदि शक्ति, शक्ति जो है शक्ति के जो उपासक हैं वो कंठ, विशुद्धि कंठ का ज्ञान, माँ सरस्वती की उपासना कंठ से, और माँ शारदा हम सबको ज्ञान देती है उसकी उपासना, जितने अपने मुंह से कंठ से जितने अच्छे शुद्ध जो भी वाक्य हम बोल रहे हैं, जो भी मंत्र बोल रहे हैं, जो भी कार्य कर रहे हैं, अगर हम कंठ से दिल से भर करके आते हैं, कहते कि हमें कभी बहुत भक्ति करी थी कंठ भराया नहीं, रुदन होने लगे आंखों से अश्रु प्रेम होने लगे, तो किस प्रकार से आप उसे कह सकते हैं ये। इसके साथ साथ इसका जो हाँ देवता जो है वो है शनि। शनि जो कंठ को मतलब ना कभी आप देखो क्रुद्ध बोलते हैं, कभी भी बहुत प्यार से बोलते हैं, तो कभी कभी शनि का जब प्रवेश ज्यादा, जब उसकी दशा हम ज्योतिष शास्त्र के अनुसार चलें तो अगर शनि वक्री हो तो उसकी भाषा वक्री इन द सेंस कि वो क्रोध वाली भाषा होगी। अगर वो मार्गी हो अच्छे मार्ग में चलने वाला तो उसकी भाषा में एक प्रेम एक सौहार्द की भावना रहेगी, एक अच्छा उसके पास, किस प्रकार से हम उसे कर सकते हैं। और उसके साथ साथ अब हम आगे चले जो अगला है उसका जो आज्ञा चक्र है। आज्ञा चक्र हम और क्ष कहा जाता है, पर ओम का हम ध्यान करते हैं भ्रुकुटी के बीच में, जहां तिलक करते हैं, जहां तिलक किया जाता है ओम का उच्चारण करते हैं, ठीक है। ओम भी और हंग क्षंग इसको कहा जाता है, 108 बार ओम का उच्चारण करें या हंग या क्षंग, इस पर बहुत सारे 2-3 इसके बीज मंत्र बताए गए हैं शास्त्रों में, अलग अलग शास्त्रों में इसकी अलग अलग परिणति आती है। और इसके साथ इसका जो देखिए किस प्रकार से इसका जो ग्रह है वो है सूर्य, आपका ललाट जो चमकता है आपकी ओजस्विता। ये जरूरी नहीं कि आप पूजा पाठ करते हैं इसलिए आपका माथा चमकता है, अगर आप ज्ञान से परिपूर्ण हैं तब भी आपका माथा चमकेगा। और उसके साथ साथ इसका जो भी इससे हमें क्या, अगर हम इसे करते तो देखो सूर्य जो है आरोग्यम भास्करादिचित, पुराणों में कहा गया है आरोग्य का देवता सूर्य है। सूर्य चाहे आप पूजन करें सबसे पहले सूर्य को अर्घ्य देते हैं, उठते हैं सूर्य को अर्घ्य देते हैं, योग करते हैं सूर्य को नमस्कार करते हैं, भोजन करते हैं सभी निकलते हैं तो सूर्य को नमस्कार करते हैं, तो इसी प्रकार से सूर्य आरोग्य का देवता तो है और सूर्य ज्ञान का देवता भी कहा गया है। ज्ञान को देने वाला एनर्जी है सूर्य, क्या है एनर्जी, हमारी शरीर की एनर्जी। अगर एनर्जी अच्छी होगी सात्विक तो अच्छा ज्ञान आएगा, और जब एनर्जी बेकार होगी तो गुस्सा भी आएगा, तो गंदे गंदे शब्द या मन मानसिक में गलत विचार भी हमारे आएंगे। साथ ही
जो अंतिम है सहस्त्रार्थ जब हम चलते हैं, जहाँ शिखा स्थान जिसे हम कहते हैं, जहाँ हम चुटिया रखते हैं, ये शिखा स्थान है। ये हमारा जिन लोग आज के जमाने में कहते हैं पंडित ने चुटिया रख दी है, अरे ये तो एंटीना कह देते थे लोग, जब बचपन में गुरुकुल में पढ़ते थे लोग कहते हैं ये एंटीना है, ये क्या रखा है आपने, पर किसी को पता नहीं था। शायद हमें भी बहुत सारी इसके बारे में भी ज्ञान ना हो। ये सहस्रार चक्र है हमारा, इस चक्र का जप करने से, ओम का जप करने से आपने देखा इस निरंजन भगवान का यहाँ पर वास बताया जाता है, और इसका वास बताने के साथ साथ ये पूर्ण रूप से पूरे शरीर को, अगर हम यहाँ जो ये जो सहस्रार चक्र है, अगर हमारे छह के छह चक्र जागृत हो गए तो सातवां चक्र हमें मोक्ष की प्राप्ति करवाता है। ये पूर्ण रूप से मोक्ष की प्राप्ति करना सामान्य, जैसे हम कहें कि मंत्रों का जप किस प्रकार से, अब हम 108 की माला हम जपते हैं तो अब हम देखें कि किस प्रकार से मंत्र जप करें। तो आप देखें मंत्र जप करने का एक तरीका है कि आप किसी भी स्थान में, आप देवस्थान पर जाएं, आप कहीं भी पवित्र स्थान हो वहां बैठे, आपका मन एकाग्र हो। सबसे पहले हम अपने मन को शांत करते हैं मंत्र साधना के लिए। मन्ना त्रायते इति मंत्रम, जो मन से रक्षा करता हो। मंत्र कैसा है, मंत्र की बहुत प्रकार की विधियां हैं, बहुत प्रकार शास्त्रों में आप जाएंगे, विवेक चुनाव मंत्र महोदय ग्रंथ है, आप उसे उठाएंगे देखेंगे आपको बहुत सारा ज्ञान, बहुत सारी ऊर्जा आपको मिलेगा, बहुत सारे उसमें, बहुत सारे उसके उसमें आपको विधियां मिलेंगी, तंत्र शास्त्र की विधियां अलग है। मंत्र की भी अलग अलग प्रयोजन, प्रयोग्य और प्रयोगकर्ता होते हैं। कुछ लोग वैष्णव होते हैं वो भगवान विष्णु को मानते हैं, कुछ लोग शाक्त होते हैं वो भगवान शक्ति की उपासना करते हैं, कुछ लोग शैव होते हैं भगवान शिव की उपासना करते हैं, कुछ लोग इन तीनों को साथ मानते हैं, ठीक है, कोई सनातन परंपरा से, कोई आर्य परंपरा से, कोई लोग कहते हैं कि देव पूजा करनी चाहिए। आपका मन जहां स्थिर होता है, सगुण उपासना करें, कबीर तो नहीं मानते थे, निर्गुण उपासना करते थे, फिर भी कबीर ने क्या ईश्वर को नहीं पाया, मीरा ने कृष्ण की भक्ति की क्या कृष्ण को नहीं पाया। हर कोई व्यक्ति एक उपासना से, ये एक माध्यम है, हमें एक कोई लक्ष्य प्राप्त करना होता है कि मुझे, आप देखें कक्षा में अगर हम 100 एक लास्ट मार्क्स रखते हैं कि 100 मार्क्स हमारा अंतिम अक्सर है, अगर कोई बच्चा 100 के 100 मार्क्स ले आता है हम या उससे बहुत अच्छा लगता है, हमारा मन करता है इसे 100, हम उसे 100 नहीं दे सकते, 100 ही देंगे। और जो कुछ भी नहीं करेगा, हम 0 से नीचे 00 नहीं करेंगे या 000 नहीं करेंगे, 0 करके छोड़ देंगे, 0/100 कर देंगे। तो आप देखते हैं किस प्रकार से मंत्र शक्ति का प्रयोग आप अपने शरीर को शुद्ध और सुचिता और सात्विकता की ओर ले जाने के लिए कर सकते हैं। इसका मैंने आपको धीरे धीरे प्रयोग बताया, और ये एक सामान्य परिचय है। जब कभी बैठेंगे व्याख्यान देंगे अच्छे से, कभी इसकी विस्तृत चर्चा होगी तो मेरे हिसाब से इसका और ज्ञान, बहुत सारी चीजें हमारे शास्त्रों में निहित है, पुराणों में निहित है, वेदों में निहित है, हर प्रकार का एक मंत्र। हम अगर किसी को आशीर्वाद दे मंत्रार्थ सफल संतो पूर्णा संतो मनोरथ, आपकी मन की जो अभिलाषा है वो पूर्ण हो, मैं इस मंत्र के अर्थ के साथ आपको सफल होने का आशीर्वाद देता हूं। आप देखें किस प्रकार से हमारे वहां तो हर एक चीज को, एक हर एक चीज की एक व्यवस्था बनाई गई, चाहे हम तो पृथ्वी शांति शांति पाठ अमेरिका के व्हाइट हाउस में जब कहा गया कोरोना के दौरान, ओम जो शांति अंतरिक्ष गौ शांति पृथ्वी शांति राप शांति रोगदय शांति वनस्पतय शांति विश्वे देवा शांति ब्रह्म शांति सर्वगुण शांति शांतिरेव शांति सामा शांति रेधि। आपको सुनने में बहुत अच्छा लगेगा, आप मेरे से अच्छा अगर कंठ है तो आप और से अच्छा गा सकते हैं। किस प्रकार से शांति हम लोग जो पृथ्वी के लिए आकाश ओम जो हो शांति पृथ्वी आकाश के लिए पृथ्वी की शार की सामना सर्वे भवंतु सुखिनो सर्वे संतुलिना, ये हमारा वेद हमारे शास्त्र हमारे पुराण हमारी आध्यात्मिक रीति हमारे योग मार्ग हमारा भक्ति मार्ग हमारा राजयोग मार्ग हमारा कर्म योग, ये हर प्रकार से हमें केवल केवल सात्विकता की ओर अग्रसर करता है। मुझे लगता है कि मेरा समय आज बहुत, मेरा लंबा व्याख्यान है, लोग ज्यादा कम समय में ज्यादा सुनना पसंद करते हैं। मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ अपने देशबंधु कॉलेज के सभी प्राचार्यों का और प्राचार्य महोदय का, पूरी टीम का, विशेष रूप से अंजुम मैम का। आप बहुत अच्छा बोलती हैं, आपके चेहरे की जो सात्विकता है वो वाकई, मैं ये नहीं कि आपने मुझे बुलाया मैं इसलिए आपका आपका क्या है ज्यादा से ज्यादा क्या है आपका आभार प्रकट कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है, पर आपकी आपके चेहरे की ओजस्वी का लगती है कि आप कहीं ना कहीं किसी न किसी शक्ति से उत्पोत हैं, और ईश्वर हम सभी को एक ऐसी मंत्रणा ऐसी शक्ति सभी को दे जिससे हम आगे बढ़े। नमस्कार मैम, अगर कोई मेरे ज्ञान में कोई त्रुटि या कोई अल्पज्ञता रही हो उसे, या कोई वार्ता कहते हो किसी की
भावना को ठेस पहुंचाऊं तो मैं उसके लिए हृदय से क्षमा प्रार्थी हूं और मैं कोशिश करूंगा कि मेरी हर एक बात आप सभी तक सामान्य रूप से पहुंची होगी। धन्यवाद। कोई अगर प्रश्न है तो आप कह सकते हैं। जी धन्यवाद, धन्यवाद डॉक्टर नवीन जी। हमारा उद्देश्य यही है। अब आ रही है, आपका माइक म्यूट हो गया है। नवीन जी आपका माइक अनम्यूट कीजिए। जी हेलो जी, अब हम सुन पा रहे हैं। राजेंद्र आप मुझे सुन पा रहे हैं? प्लीज कंफर्म। मुझे लगता है कि जी मेरी आवाज के साथ नवीन जी आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी मैम आपकी आवाज आ रही है। नवीन जी आपको मेरी आवाज आ रही है तो मैं कुछ प्रश्न पूछूं। जी मैम जी अच्छा बहुत ही सुंदर व्याख्यान और इन व्याख्यान मालाओं का उद्देश्य भी यही है कि यहाँ हम भावनाओं को ठेस पहुँचाने के लिए नहीं है, यहाँ हम अपने विज्ञान को एक्सप्लेन करने के लिए हैं और विज्ञान बहुत ही विस्तृत है जिसको जिसके इतने आयाम हैं कि हम चाहते हैं जैसे आज मंत्रों का ज्ञान जो है ये एक अलग ज्ञान था, आज कर्म योगा के ऊपर जो प्रकाश डाला, पता हमें कुछ कुछ चीजें होती हैं लेकिन उसको समझना और समझाने की आवश्यकता होती है। तो यहाँ कुछ हमारे पार्टिसिपेंट्स समझना चाह रहे हैं हाउ मेनी डेज वी शुड प्रैक्टिस दीज मंत्रास एंड रीजन बिहाइंड 108 रेपिटेशन 108 की रेपिटेशन के पीछे क्या रीजन है और कितने दिनों में हम प्रैक्टिस करें कि हमारे कुंडल जो हमारे चक्रास हैं वो जागृत हो जाएंगे। जी बहुत अच्छा प्रश्न है जिस भी साधक ने पूछा मैं उसको प्रणाम करता हूँ। पहली बात, दूसरी बात है कि 108 क्यों? सर बहुत अच्छा प्रश्न है, मैं आपको बताऊं कि जो हम माला जपते हैं उसमें 108 उसका एक लॉजिक रखा हुआ है। उसमें केवल हम जो 108 मंत्र जपते हैं एक एक जो उसकी माला एक ही मोती के अंदर वो केवल हम अगर शास्त्र के अनुसार उससे केवल 100 ही गिना जाता है। 8 हमारी अपनी त्रुटि ना हो हम उसे उसे बढ़ाया गया है। हर कोई 108 की माला जरूर करता है पर वो अगर हम उसे काउंट करें कि मैंने 108 के हिसाब से इतनी माला जप की प्रतिदिन तो वो 108 की काउंटिंग नहीं होती, केवल 100 की काउंटिंग होती है। 8 को शास्त्र के अनुसार विधि के अनुसार अनुष्ठानों के अनुसार ये बताया गया कि 8 की जो है वो गिनती नहीं होती है, 8 आपकी शुद्धता के लिए है। कोई हो सके गलती से मैं एक मंत्र करते करते एक मोती छोड़ चुका हूँ या एक को कोई अशुद्ध बोल चुका हूँ तो उसकी अपनी माला को परिमार्जन करने के लिए 108 का एक तरीका है। दूसरा कि बीज मंत्र को हम कैसे, मैं कहता हूँ कि साधक एक दिन में भी कर सकता है अगर उसकी एकाग्रता है, एक उसका ध्यान बहुत अच्छा है, हो सकता है कि आपको एक साल भी लग जाए और वो नहीं हो पाए। तो इसके लिए आपका एकाग्र होना बहुत जरूरी है और एकाग्रता के साथ आपका किस भावना से आप उस कार्य को कर रहे हैं वो उसका मेन प्रयोजन मात्र बहुत विशेष जरूरी है। धन्यवाद जी। डॉक्टर अपर्णा नौटियाल का क्वेश्चन है, अरविंद कुमार जी का क्वेश्चन है कि हार्ट में जो ऐसे नोड होता है उनके फादर का वो कमजोर हो गया है, उसके लिए क्या करना चाहिए कि वो स्ट्रांग हो जाए? हार्ट चक्र या हार्ट दिल पे मैम, दिल पे हाँ हार्ट चक्र तो हाँ तो उसके लिए अनाहत चक्र भगवान शिव की उपासना करें। भगवान शिव वैसे भी कहते हैं हमारा कहते हैं संपूर्ण जो कहते हैं शिव और पार्वती की उपासना करें क्योंकि मानसिक रूप से अगर जो वो सशक्त हैं तो धीरे धीरे उनके हृदय से बहुत धीरे धीरे कोशिश है कि अगर वो यम बीज मंत्र का यम शब्द का जो यम बीज मंत्र अनाहत चक्र का उसका प्रयोजन करके धीरे धीरे उसमें उनको सुधार होगा साफ सुथरा के साथ अगर वो करें। डॉक्टर नमिता सैनी हमारे साथ है, दिल्ली यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं। उनका कहना है कि जब हम 108 माला जप करते हैं तो काउंटिंग पर ज्यादा ध्यान रहता है, कंसंट्रेशन कैसे करें? बहुत अच्छा प्रश्न है मैम, नमिता जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका। पर ये मैंने आपको सबसे सर्वप्रथम बताया था कि हम सबसे पहले हमारा कार्य स्वच्छता शुचिता शुद्धता भक्ति सबसे पहला नियम है
जो 16 अंग बताए गए मंत्रियों के, वो भक्ति आपकी साधना तभी परिपूर्ण होती है। अगर मैं कहूँ आप एक शिक्षाविद हैं और आप, अगर मैं कहूँ कि आपको आज नेट या जीआरएफ का एग्जाम देना है, तो आप ये कोई भी एग्जाम देना है या किसी, तो आप सबसे पहले उस पर कॉन्सेंट्रेट करते हैं। तो एकाग्रता, वो आप केवल नाम मात्र के जप कर रहे हैं, वो केवल आप देख रहे कि मुझे काउंटिंग करनी है एक शॉट, ऐसा नहीं। अगर आप, आपकी शुचिता शुद्धता और आप भक्ति आपकी उसके प्रति है, तो धीरे धीरे एक दो बार होता है, हम कोई नई चीज करते हैं तो बहुत सारी हमें बैठने में दिक्कत आती है, बहुत सारे लोगों को आज नीचे बैठने में दिक्कत है। आप जहां पर सुचारू रूप से, मैं कहता हूँ आप चेयर में बैठ कर करें, पर आपका मन एकाग्र हो, कोई ना हो, ध्यानस्थ होकर करें, तो आपको धीरे धीरे आपका मन एकाग्र हो जाए। उससे पहले ओम का उच्चारण कर लें, आप करें भ्रामरी करें, उस पर ध्यान एकाग्र होगा, उसके बाद जप करें। आज आप केवल 5 मोती का ओम जप करके आप इसको स्टार्ट करें, कल 10 से करें, धीरे धीरे उसको अभ्यास बढ़ाएंगे तो आप जल्दी जल्दी से कर पाएंगे। जी धन्यवाद जी। हमारे साथ प्रिंसिपल्स भी जुड़े हुए हैं हमारे दिल्ली यूनिवर्सिटी के, तो डॉक्टर अंजुला बंसल जी का क्वेश्चन है कि सभी लोग 7 चक्रा की बात करते हैं, पर मैंने कहीं पर 114 चक्रास भी पढ़े हैं, वो क्या है? जी मैम, बहुत अच्छी बात है। पुराणों में जो शास्त्र में है, जो मुख्य रूप से 7 हैं, गौण रूप से बहुत सारे हैं। आपने 114 पढ़े हैं, हम, मैं आपको बता दूं, 7वां चक्र इसको अजना चक्र भी कहा जाता है, जो तालू जो आपने छोटे बच्चों को देखा होगा माथे के यहाँ पर हम तेल लगाते हैं और छोटे से बुद्धि उसके विकास करने के लिए, तो इस प्रकार से एक उसमें ये उप चक्रों में आते हैं। जो आपने 114 पढ़े ये उप चक्र, पर मुख्य रूप से जो चक्र है वो 4 है। आपने जहाँ पढ़ा शास्त्र सम्मत वो सही है, जैसे पुराण 108 है, ठीक है, उपप्राण भी अलग है, इसी प्रकार से अलग अलग तरीके 18 पुराणों के बाद हम पुराण और पुराणों की बात करते हैं, सेम इसी चक्रों की बात करते हैं। जी जी। सभी मंत्रास चाहते हैं, जैसे होता है ना कि हर टीचर से एक टिप चाहते हैं जो कि हम ज्यादा अच्छे नंबर कैसे ले आए, वैसे ही आपसे एक टिप चाहते हैं कि कोई ऐसा मंत्र बताएं जो रोज कर सकते हो और उसे कितनी देर करना है। मैं सबसे अच्छी बात बताऊंगा, जो हम शिक्षाविद सभी लोग आते हैं, शिक्षा से जुड़े लोग ओम का उच्चारण करें, आज्ञा चक्र पर ध्यान करें। मैं समझ सकता हूँ मणिपुर चक्र इत्यादि स्वादिष्टान इत्यादि, समय का भी अभाव है आज के भौतिक युग में, मैं मान सकता हूँ। ओम का उच्चारण प्रतिदिन करें, आप देखें आपका आज्ञा चक्र किस प्रकार, जिस प्रकार आपका आज्ञा चक्र एक्टिवेट हो जाएगा, ओम की ध्वनि सहसार चक्र सीधे से कनेक्ट होती है। अगर हम ओम का अगर प्रति जप करते हैं तो आपके मुद्रा के साथ साथ आप देखें कि हाँ, बुद्धि शक्ति उपासक क्रिया हम कहते हैं, जिसे हम योग की सूक्ष्म क्रिया कहते हैं, तो उसका ध्यान करने ओम के करें, तो आप सबका कॉन्सेंट्रेट बहुत अच्छे से आते हैं, हो पाएगा। जी नीरज कुमार, जिन्होंने पहले क्वेश्चन पूछा था चक्रों को कैसे जागृत करें, ये हमारे एक्चुअली स्टूडेंट हैं थर्ड ईयर के, और हमारी योगा सोसाइटी के बहुत अच्छे लीडर हैं, बहुत योगा करते हैं, आसना उसमें बहुत परफेक्ट है। तो इन्हीं बच्चों के कारण मेरे को ये आइडिया आया कि बच्चे इतने इंटेंस आसनास करते हैं, पर इन्हें बाकी आयाम जो हैं उनको भी समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये आसनास के बाद ही अपने आप को योगी कहने लग गए हैं, तो इसलिए मैं उन्हें चाहती थी ये आयाम भी मिले। और उसका एक क्वेश्चन फिर से आया है कि हमें कैसे पता लगेगा कि हमारे चक्र जागृत हो गए हैं। मैम, मैं बहुत अच्छा प्रश्न आपने किया, और विद्यार्थी जो है मैं कहता हूँ कि आप इसके साथ साथ थ्योरिकल में भी क्या ज्ञान रखें। आसन एक बहुत अच्छी चीज को शरीर को बलिष्ठ बनाता है, और उसके साथ जो हम प्राणायाम करते हैं वो शरीर को अंदर से हमें कहते हैं शरीर की शुद्धि करता है। पर आप उसका ज्ञान जरूर लीजिएगा, बिकॉज क्योंकि जो आपने प्रश्न पूछा है मेरे से, इस प्रश्न के बारे में आपको सीधे से उत्तर दूंगा कि किस प्रकार से आपने मेरे से प्रश्न पूछा कि किस प्रकार से हम इसको और ज्यादा इसको हम तरीके से अच्छे से कर सकते हैं या जागृत कर सकते हैं, हमें कैसे पता है। आप धीरे धीरे देखेंगे कि आपको, मैं आपको एक चीज बताऊं, आप धीरे धीरे जब मूलाधार से जागृत अवस्था से लेकर शस्त्र कर जाएंगे, तो ये तो बहुत मतलब ऋषि परंपरा चली गई है कि लोग 6 चक्र में, चाहे मैं कभी मैं जागृत करता हूँ, ये असंभव है। एक भी चक्र अगर आपका जागृत हो गया तो आपका जो लोगों के साथ आप इन चीजों से उठ जाएंगे कि कोई आपको गाली भी दे रहा है ना, तभी उससे प्यार से नमस्ते करेंगे, आप कभी उससे गुस्से से बात नहीं कर पाएंगे। आप देखेंगे आपके अंदर धीरे धीरे अपने आप बदलाव देखेगा। आप देखें जैसे आप जिम जाते धीरे आपको लगता है कि मेरी बॉडी फुल रही है, या मैं बहुत अच्छे से कार्य कर रहा हूँ, या मुझे लगता है कि हाँ, या कि मुझे मेरे स्टैंडर्ड बिल्डअप हो रहा है, तो धीरे धीरे चक्रों के माध्यम से भी आपके शरीर में वो एनर्जी, वो ऊर्जा अपने आप जागृत होने लग जाएगी। जी बहुत सुंदर क्वेश्चन आया है, क्या त्राटक से आज्ञा चक्र को जागृत किया जा सकता है? त्राटक एक क्रिया है, मैं आपको बता दूं, त्राटक एक योग की बहुत अच्छी क्रिया है। त्राटक के साथ हम नेत्र विकार भी करते हैं, पर देखो मैम, मैं ये कह दूं कि मैं भोजन में खिचड़ी बना लूं और उसमें सब्जी का भी स्वाद आ जाए और वो भी स्वाद आ जाए, ये एक चीज हो सकती है। पर एक व्यक्ति विशेष,
एक सामान्य व्यक्ति और एक विशेष व्यक्ति में दोनों फर्क है, थोड़ा बहुत जरूर फर्क है। आज्ञा चक्र को जागृत करने के लिए आपको आज्ञा चक्र पर ध्यान विशेष करना पड़ेगा। सम्राणी करता त्राटक, त्राटक में सहयोगी हो सकता है, पूर्ण रूप से सहयोगी हो सकता है। मिठाई खाने के लिए मिठाई, हम लड्डू खाए तभी मीठा स्वाद आएगा, चाहे बर्फी का तब भी स्वाद आएगा, पर जो बर्फी का स्वाद हो वो लड्डू नहीं दे पाएगा, जो लड्डू का स्वाद हो बर्फी नहीं दे पाएगा मेरे हिसाब से। तो ऐसे उनके विशेष रूप से कि आप उस जागृत के लिए उनका सहयोगी जरूर हो सकता है, परंतु उसके साथ साथ आपको उसकी विधि भी करनी चाहिए। ठीक, रंजीत सिंह जी ने बहुत पहले एक क्वेश्चन पूछा था, मैंने रोका हुआ था लास्ट में पूछने के लिए, स्ट्रेटेजी टू ओवरकम ऑफ फियर ड्यूरिंग दिस पैंडेमिक, क्योंकि सभी लोगों में कहीं ना कहीं एक डर व्याप्त हो गया है, तो उससे उभरने के लिए क्या करना चाहिए, क्या स्ट्रेटेजी रखनी चाहिए? भाई हम तो कहते हैं कि डरने की क्या बात है, अगर आप गलत हैं तो डरने वाली कोई बात तो है नहीं, पहली चीज। दूसरी चीज है कि जब हम अपने किसी भी एक चीज को, अगर मैं आपको मंत्र शक्ति के साथ देता हूँ, अगर आप किसी भी एक देवता को इष्ट मानते हैं, उसकी पूजा करते हैं, तो प्रतिदिन मैं एक भगवान शिव का उपासक हूँ, मैं प्रातः काल उठता हूँ, भगवान को अपना पूजा अर्चना करता हूँ। मैं आपको एक छोटा सा बता उदाहरण दे रहा हूँ कि मैं भगवान शिव को करता हूँ कि आज की जो उपासना है, जो दिन की जो सारी चीजें हैं ये मैं आपको समर्पित करने जा रहा हूँ, तो आज का दिन आपके पास है, और सायंकाल को मैं उनको थैंक्स करता हूँ कि धन्यवाद आज मेरे दिन से, मेरे मुंह से किया हुआ दिया हुआ वचन, मेरे हाथ से किए हुए कार्य, मेरे शरीर से किया हुआ कर्म मैंने आपको समर्पित कर दिया है, मैं इस भावना से कार्य करता हूँ, तो मैं मानता हूँ कि मेरा दिन पूरा पूर्ण सफल होता है। आप किस बात का डर, अगर आप गलत नहीं है तो भय भी नहीं होना चाहिए। जी जी, और अलग अलग लोग अलग अलग चक्रास के मंत्र को दोबारा सुनना चाहते हैं, और दो तीन लोगों ने तो लिखा है, आप एक बार सारे ही चक्रा के लिए कौन कौन से मंत्र हैं बता दीजिए, तो ये आज का सार आप ही दे दीजिए कि कौन से चक्रा के लिए कौन सा मंत्र है। मैं बताता हूँ सर, नोट कीजिए, मूलाधार के लिए सबसे पहले लंग, ठीक है, मूलाधार के लिए लंग, उसके बाद स्वाधिष्ठान के लिए वम, मणिपुर के लिए रंग, मेरी आवाज आ रही है सर? जी जी बिल्कुल, हाँ, मूलाधार के लिए लंग, स्वाधिष्ठान के लिए वंग, मणिपुर के लिए रंग, अनाहरित के लिए यंग, विशुद्ध के लिए हंग, आज्ञा चक्र के लिए हंग और क्षण का प्रयोग किया जाता है, और मूल रूप से आज्ञा चक्र और सहसा चक्र के लिए ओम का ही उच्चारण किया जाता है, ओम, ये इसके बीज मंत्र हैं, इन्हीं का प्रयोग करते हैं, इनके अलग देवता हैं, इनके अलग मंत्र हैं, किस प्रयोजन योग करना चाहते हैं, तंत्र योग करना चाहते हैं, हट योग करना चाहते हैं, कुंडली, एक ने प्रश्न पूछा था कुंडली योग के बारे में, बता दूं वो अपने मूलाधार चक्र को जागृत करें हट योग के साथ। एक मेरे से प्रश्न आया था, शायद हो सकता है कि आपने प्रश्न पूछ लिया हो कि कुंडली जागरण के हम कैसे करें, कुंडली जागरण के लिए हमें कौन सा वो करना चाहिए, मूलाधार चक्र को जागृत कीजिए हट योग और कुंडली योग के लिए, कुंडली जागरण के लिए मूलाधार चक्र का प्रयोग या उसका जागरण करना बहुत सुंदर काम है। दिव्यांशा, वैसे मैं लास्ट क्वेश्चन कह चुकी हूँ, लेकिन दिव्यांशा गौर जी का एक क्वेश्चन मैं जरूर लेना चाहूंगी, क्योंकि शायद वो प्रैक्टिस कर रही हैं, तो उनका एक क्वेश्चन है, क्या जब हम आध्या चक्र पर फोकस करके ओम का जाप करते हैं तो, और चक्र जागृत हो जाता है, तो क्या पेन होता है, मीन्स एक्टिवनेस अगर फील होती है तो क्या वहाँ पर कुछ चीज महसूस होती है, कुछ पेन या पता लगता है क्या कुछ? बहुत अच्छा प्रश्न है, मैं आपको बता दूं, जो भी जिसने भी जो साधक ने प्रश्न पूछा है, मैं आपको बता दूं, जब स्टार्टिंग आप कॉन्सेंट्रेट करते हैं, अगर आप स्टार्टिंग अगर थोड़ी सी अगर ध्यान लगा तो आपको वाइब्रेशन होती है, और वाइब्रेशन हल्का सा पेनफुल है, उन्होंने कहा कि बहुत अच्छा, ये उनकी स्टार्टिंग की प्रक्रिया है, अगर वो जागृत कर रहे हैं तो स्टार्टिंग की प्रक्रिया आपको लगेगा, आप थोड़ी देर के लिए अगर आंख बंद, मैं कहता हूं अपनी आंखों से आप नासिका के अग्रभाग को देखेंगे आप बोलते हुए, तो धीरे धीरे आपका सर घूमने लग जाता है, आप देखेंगे धीरे धीरे करेंगे तो आपको लगता है कि धीरे धीरे वाइब्रेशन हो रही है, और वाइब्रेशन होने के साथ साथ आप धीरे धीरे उस चीज को अगर देखेंगे वाइब्रेशन धीरे धीरे हटती चली जाएगी। एक नियम है श्रेयान से बहुत विज्ञानी, हम जब ये मतलब कोई भी कर्म करते हैं, आपको भी बहुत सारी दिक्कत आई होंगी, जब आपने इतना प्रोग्राम किया कि कैसे बुलाऊं कैसे करूंगे, हर रोज एक टेंशन होती है, आज स्पीकर नहीं आएगा तो क्या होगा, गलती से कोई रह ना जाए तो दो स्पीकर आपके साथ में रखे, तो इस प्रकार से स्टार्टिंग में ये होता है कि हाँ ठीक है श्रेयांशी प्रोग्राम में आपको लगता है कि आपका मन डाइवर्ट होगा बार बार, नहीं करना है नहीं करना है नहीं करना है करना है नहीं करना है, वाइब्रेशन होगा पेन होगा, पर धीरे धीरे आप देखेंगे वो सहजता के साथ पेन दूर होता रहेगा, जब धीरे उसकी उसकी अवस्था बढ़ती चली जाएगी तो आपको वो धीरे धीरे शांत होता नजर आएगा। जी बिल्कुल, और एक क्वेश्चन लास्ट में लेना चाहूंगी क्योंकि वो हमारे स्पोर्ट्स के बच्चों की तरफ से, कि क्या त्राटक कॉन्सेंट्रेशन में हेल्प करता है आर्चरी में,
ये हमारे स्टूडेंट्स आर्चरी के हैं और बहुत ही काइंड ऑफ चैंपियन बच्चे हैं ये, तो ये पूछना चाहते हैं उनकी कॉन्सेंट्रेशन के लिए त्राटक हेल्प करेगा क्या? भाई मैं तो कहूँ आर्चरी आर्चरी का जो भी विद्यार्थी है वो बहुत अच्छा, आपने एक तो बहुत अच्छा स्पोर्ट्स चुना है, मैं आपको मैं कि लक्ष्य तो पे आप खुद अपने शारीरिक क्षमता से हो चाहे मानसिक क्षमता से हो उसको भेजने की आप क्षमता अपने आप में अद्वितीय है, चाहे कोई भी व्यक्ति हो उसके साथ त्राटक बहुत, त्राटक के साथ मैं कहूँ आप मेडिटेशन भी जरूर कीजिए, त्राटक क्रिया करते हैं बहुत अच्छी बात है, त्राटक की भी एक नियम है एक अवधि है किस प्रकार से आपसे कर रहे हैं, तो मैं आपको कहूंगा त्राटक में कि आप किसी के अच्छे योग शिक्षक या प्रशिक्षक के सानिध्य में त्राटक एक दो बार कीजिए, उसके बाद धीरे धीरे उसका अभ्यास करें, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है हमारा नेत्र विकार हो जाते हैं, मतलब आंखों की रोशनियों में उसका इफेक्ट पड़ता है, कभी कुछ अच्छा होता है नो डाउट, अगर अच्छा करें अगर गलती से उसका कोई साइड इफेक्ट हो गया या आपको लगा कि हाँ वो अच्छा नहीं हो पाया तो वो आपको दिक्कत ये करेगा बाद में कि आपको कोई साथ त्राटक करते थे आंखों में प्रॉब्लम आ गई है, तो कभी कभी हम अच्छा कार्य करते के हिसाब से बुरा ना हो, आप क्योंकि बहुत अच्छे साधक हैं योग मतलब के योग के, क्योंकि आप वैसे ही अपना जो लक्ष्य है तीरंदाजी है और तीरंदाजी का जो कार्य है बहुत अपने अपने आप मतलब ये हम कह सकते हैं कि अद्वितीय है, एक छोटी बहुत हल्की चीज माइनर चीज को भी आप लक्ष्य में साथ दें तो ऐसे ही त्राटक पे आपका ध्यान ओम और भ्रामरी प्राणायाम जरूर इसके साथ करें, आप देखें कि आप लक्ष्य को और अच्छे से प्राप्त कर पाएंगे, और मैं उम्मीद करता हूं कि देशबंधु विद्यालय से कि यह विद्यार्थी जो भी आता है वो विश्व पटल पर इस तीरंदाजी को लेके जाए, हमें खुशी होगी। जी मैं आपसे शेयर करना चाहूंगी, हमारे पास पिछले 5 सालों में 385 आर्चरी के मेडल्स हैं इन टोटल, और हमारे 5 साल से दिल्ली स्टेट चैंपियनशिप जो है वो हमारे पास ही है। बहुत बढ़िया, बहुत शुभकामनाएं, बहुत शुभकामनाएं आपको भी और आपके परिवार को और आपके विद्यार्थियों को। प्रश्न है मतलब छोटा सा एक मिनट में लूंगा, जो विद्यार्थी योग के हैं, मैं जो एक नीरज जी शायद एक विद्यार्थी था जो योग प्रैक्टिस करता आपने बताया, तो आपके बहुत सारे विद्यार्थी हैं जो मेरे से जुड़े हुए थे, बहुत पुराने विद्यार्थी रह चुके हैं योग के, अभी हम लोग योग स्पोर्ट एसोसिएशन एक योगा क्विज भी करवा रही है साथ साथ, अगर बच्चा पार्ट लेना चाहे तो उसमें अपने ज्ञान की क्षमता को निखार सकता है, वो yogasportsindia.com पर जाकर के उसकी सारी चीज ले सकता है, ऑनलाइन कॉम्पिटिशन होना है वो 21 जून के उपलक्ष्य में होना है, तो बच्चा अपने ज्ञान को भी वहां जो चाहता है कि मुझे इसके साथ साथ आगे योग के क्षेत्र में आना चाहे या कोई भी स्पोर्ट्स का विद्यार्थी उसमें पार्टिसिपेट कर सकता है, उसके लिए आप 21 जून को इंटरनेशनल योगा डे के ऊपर हमने ये कार्यक्रम रखा हुआ है, तो आप लोग भी उन्हें सहयोग कर सकते हैं या विद्यार्थी कर सकते हैं। जी जी बिल्कुल। एक लास्ट क्वेश्चन और लेना चाहूंगी क्योंकि ये भी बहुत सुंदर क्वेश्चन है, कुंडली जागरण के बारे में बताइए और इसको कैसे करना चाहिए। देखिए मैं आपको एक चीज बताऊं, कुंडली जागरण हर कोई व्यक्ति कहता है कुंडली जागरण करना है, योग अभी मैंने ये क्वेश्चन लिया। हाँ मैंने नहीं, आप क्वेश्चन लीजिए, अच्छी बात है कि प्रश्न अच्छे आ रहे हैं, इसका मतलब कि मेरा टॉपिक रुचि कर रहा है, मुझे अच्छा लगा देखिए, और मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ आप सभी को क्योंकि आपने इस और रुचिकर बना दिया प्रश्न पूछ करके। देखो कुंडली जागरण मैं बोलता हूँ सामान्य विधि नहीं है, एक सामान्य साधक को करने के लिए मैं आपको सुविधा हूँ, आज भी कुंडली जागरण के दो अर्थ हैं, मैं बोलता हूँ गृहस्थ जीवन में रह करके कुंडली जागरण करना अपने आप बहुत कठिन कार्य है, मैं शास्त्र सम्मत बात आपको बता रहा हूँ, एक सामान्य खाली पढ़ करके कुंडली जागरण के व्यक्ति पीछे मैं कहूँ कि मैं कुंडली जागरण करता हूँ, मैं गृहस्थ आश्रम में रहने के बाद कुंडली जागरण का एक जो ब्रह्मचर्य में है जो संन्यास आश्रम में है वो कुंडली जागरण का विशेष रूप से परिमार्जन करते हैं शरीर के साथ, क्योंकि जब बुरा मत मानिएगा कभी कभी ऐसा कुंडली जागरण की आप व्यवस्था करते हैं और शारीरिक अपने गृहस्थ आश्रम में छूटेंगे तो घर के लोग और डंडा मारेंगे, तो धीरे धीरे कुंडली जागरण का जो तरीका है कोशिश करें कि आप अपने मन को शांत करें, इतनी सामान्य अवस्था नहीं है कुंडली जागरण करना, आप पहले अपने आप को अच्छे से परिपक्व करें बस एक अवस्था के साथ कुंडली जागरण करें, 25 से 45 के जो अवस्था है वो कुंडली जागरण का विशेष अवस्था बताई गई है, आप ये सोचे कि बचपन से कुंडली या कोई ऐसा विद्यार्थी कुछ गॉड गिफ्टेड होते हैं जिन्हें ये शक्तियां प्रदान होती है, मैं मना नहीं करता, पर जो इसका विशेष जो इसकी आयु बताई गई वो 25 से 45 वर्ष बताई गई उसमें कुंडली जागरण का विशेष महत्व, क्योंकि लोग धीरे धीरे वो मैच्योरनेस की ओर आता है और धीरे धीरे वो परिवर्तन उसकी मानसिक विचारधारा परिवर्तित करती है, तो धीरे धीरे इसका प्रयास करें, और कुंडली जागरण ऐसा नहीं अगर कोई करना ही चाहता है तो आप पहले अपने शरीर को भीतर से षटकर्मा से आसनों से बलिष्ठ और सुसज्जित कीजिए और धीरे धीरे उसके बाद आप मणिपूर चक्र का जागरण कीजिए, अगर आपका मणिपूर चक्र भी जागृत हो गया तो धीरे धीरे आप देखें कुंडली जागरण आपको बहुत सहयोग आपको मिलेगा। जी
बहुत नॉलेजेबल धन्यवाद. और मैं अब इनवाइट करना चाहूंगी डॉक्टर राजेंद्र लाल. ही इज विद अस. डॉक्टर राजेंद्र लाल आप अपने आप को अनम्यूट कीजिए और ही विल आस्क इफ देयर इज एनी क्वेश्चन लेफ्ट आउट. ही विल आस्क अ क्वेश्चन एंड ही विल प्रपोज अ वोट ऑफ थैंक्स. और साथ ही मैं एक अनाउंसमेंट करना चाहूंगी जब तक डॉक्टर राजेंद्र लाल अनम्यूट कर रहे हैं. फिजिकल एजुकेशन फाउंडेशन ऑफ इंडिया मिस्टर पीयूष डॉक्टर पीयूष जैन इसको चलाते हैं. ये हमारे साथ जुड़ी हुई एक एनजीओ है. हमारे साथ तीन एनजीओ जुड़ी हैं. आज उनका एक कार्यक्रम है फेसबुक लाइव. उनके फेसबुक लाइव फिजिकल एजुकेशन फाउंडेशन ऑफ इंडिया पे जाइएगा. 1 बजे से हमारे साथ जुड़ेंगे हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर श्री किरण रिजिजू. तो सभी पार्टिसिपेंट्स क्योंकि फिटनेस स्पोर्ट्स और योगा से हैं तो मैं जरूर चाहूंगी कि वो लोग आप लोग सभी वहां पर हम लोगों से जुड़िए फिजिकल एजुकेशन फाउंडेशन ऑफ इंडिया के फेसबुक पेज पर. दूसरी अनाउंसमेंट मैं करना चाहूंगी हमारी दूसरी एनजीओ सोसाइटी फॉर स्पोर्ट्स एंड फिटनेस डेवलपमेंट जो है वो कोर्सेज कराती है. सो उन लोगों का जो योगा अलायंस यूएसए से एक इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन कोर्स है YTTC 200 आवर्स का, वो उसके लिए स्कॉलरशिप उन्होंने हमारे कहने पर अनाउंस की है जो कि हम आप लोगों को सबको ईमेल पर के जरिए बता देंगे. और उसमें उन्होंने बहुत हैवीली डिस्काउंट किया है सो दैट आप लोग विद इन दिस 200 आवर्स के कोर्स के बाद अपना करियर योग में शुरू कर सके एज अ योग ट्रेनर. बिकॉज योगा इट्सेल्फ इज अ वास्ट स्ट्रीम, लेकिन क्योंकि समाज को इस वक्त योगा ट्रेनर्स की बहुत आवश्यकता है तो इस सर्टिफिकेट के साथ आप लोग अपना योगा ट्रेनिंग का कोर्स ऑनलाइन भी शुरू कर पाएंगे इस COVID-19 में. ओवर टू यू डॉक्टर राजेंद्र लाल एंड आई वुड लाइक टू वेलकम डॉक्टर राजेंद्र लाल टू प्रपोज वोट ऑफ थैंक्स. थैंक यू डॉक्टर राजेंद्र. अनम्यूट कीजिए जी. Hello, ma'am. Can you hear me? We can hear you now. Okay. Thank you, ma'am. Thank you very much. Pranam and good mornings to one and all. I deem it a great honor and privilege to propose the word of thanks on today's wonderful session. First and foremost, we extend our thanks to Dr. Neelam Sharma, Associate Professor, Lovely Professional University, who very kindly accepted our humble request to grace today's session with your much relevant topic in present scenario, Karma Yoga. What karma determines what we deserve and what we can assimilate. The essence of your mantra is simple and would like to quote in the words of Swami Vivekananda ji, all should be judged by the manner and the spirit in which they perform them. We are all inspired by your great words. Thank you very much, ma'am, for the part of this webinar. इसी क्रम में मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ डॉक्टर नवीन चंद्रकांत पाल जी का जो जनरल सेक्रेटरी हैं योगा स्पोर्ट्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया के, जिन्होंने हमारे अनुरोध को स्वीकार करके आज के सुबह के सत्र को संबोधित किया. आपका विषय था सचक्त का मानव शरीर पर प्रभाव. मंत्रों के द्वारा हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं. मंत्र के द्वारा मन को बाहरी तत्वों से हटाकर अपने अंतरात्मा के प्रति अनुमुख किया जाता है. चक्र तंत्र को द्वारा मंत्र पर प्रयोग करते हुए मन की शुद्धता, शारीरिक स्वच्छता और पंच तत्वों के परिवर्तन का अनुभव किया जाता है. और इस उत्कृष्ट व्याख्यान हेतु मैं आपका बहुत बहुत आभार समर्पित करता हूँ. माई सिंसियर थैंक्स टू अवर वर्थी प्रिंसिपल डॉक्टर राजीव अग्रवाल, who has been the pillar of strength and whose advice and compassionate concern for students and staff is remarkable. Thank you, sir, for making presence today, and your presence at this webinar is such a blessing. I take this opportunity to express our sincere thanks to the respected teachers, scholars, yoga practitioners, and participants all across the world through Zoom and Facebook Live. We feel proud and thank you for making us feel happy with your presence to this session. I extend our thanks to Dr. Anjum Badial ji, moderator for last 13 days. Thank you very much for ma'am and picking up your questions for the inquisitives from Facebook Live as well as Zoom. A big thank to Dr. Aditya Saxena, convener IQAC, and Dr. Monica for continuing technical support. Thank you very much.
We have been fortunate enough to be backed by a team of very motivated and dedicated colleagues working in various committees in making arrangement for this webinar. Thank you, one and all. My sincere apologies to those whom inadvertently I missed out and who are making no stone unturned to make this webinar successful. We thank you for being with us for this morning. It's really been a great pleasure. Namaste, dhanyavaad. Please, over to you, ma'am. थैंक यू डॉक्टर राजेंद्र, थैंक यू डॉक्टर नवीन जी, और बहुत सारे हम लोगों को आपके सेशन दोनों सेशंस के लिए कॉम्प्लीमेंट्स आ रहे हैं. थैंक यू ऑल बोथ द स्पीकर्स, एंड कल हम फिर मिलेंगे इस योग मंत्रणा में कुछ और एस्पेक्ट्स लेकर. धन्यवाद, गॉड ब्लेस अस ऑल, थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद सभी को, नमस्कार.